Praise the Lord, church. Good morning. Jai Masih ki Kalisiya. Good morning. We are so excited to worship with all of you all this morning. Hum bahut utsahit hai aap. It's an open heaven. It's an open heaven. You're releasing. We will never will deny. Cause you stored it up deep. Cause you stored it up deep, deep wells. Stored it up deep, deep waters. We gonna jump in the river. Jump in the river. Cause you stored it up. Ready to move? Let's move in the water. Let's be free. Amen. In the name of Jesus. Because we go to the left, we will go to the left. And if it goes to the right, we will go to the right. We gotta jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If it goes to the left, we will go to the left. And goes to the right, we will go to the right. We gonna shout, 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 shout in the river. Shout, shout, shout. One more time, if we go to the left. If we go to the left, we will go to the left. And if we go to the right, we will go to the right. We gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 everybody. If we go to the right, we will go to the right. We will go to the left. To the right, we gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 shout. Deep cries out to deep cries out to you. Deep cries out to deep cries out to you. We cry out to, we cry out to you. You, Jesus. Come on, deep cries out. Deep cries out to deep cries out to you. Deep cries out to deep cries out to you. We cry out to, we cry out to you, Jesus. Come on, let's go to the left. Come on, everybody, clap wherever you are watching us. Let the presence of the Lord fill you wherever you are. And let's enjoy His presence. And if it goes to the left, we will go to the left. And if it goes to the right, we will go to the right. We're gonna dance, dance. Dance in the river. Dance, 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 everybody. If it goes to the left, we will go to the left. And if it goes to the right, we will go to the left. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 everybody. If it goes to the left, we will go to the left. And if it goes to the right, we will go to the right. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 shout. Deep cries out to deep cries out to you. Deep cries out to deep cries out to you. We cry out to, we cry out to you. You, Jesus. Come on, deep cries out. Yeah. Deep cries out to deep cries out to you. Deep cries out to deep cries out to you. We cry out to, we cry out to you. Cries out. Yeah. Deep cries out to deep cries out to you. Deep cries out to deep cries out to you. We cry out to, we cry out to you, Jesus. Let us give Him all the praise. Amen. Thank you, Lord. And we will go where the river flows. We
will go where the river flows. हम वहाँ जाएंगे जहाँ जीवित झरना बहता है. Amen. Let's worship. उसकी आराधना करते हैं, उसको स्तुति देते हैं. Amen. So let's sing this song. आराधना हो आराधना, खुदावन यीशु की आराधना. Amen. No matter what is happening, but we would never forget to worship the name of the Lord. चाहे कुछ भी क्यों ना हो, हम प्रभु की आराधना करना कभी नहीं भूलेंगे. Amen. खुदावन यीशु की आराधना, आराधना हो आराधना, खुदावन यीशु की आराधना, शांति दाता की आराधना, मुक्ति दाता की आराधना, शांति दाता की आराधना, मुक्ति दाता की आराधना, आराधना हो आराधना, खुदावन दिल से आराधना, प्रेमी मन से आराधना, पवित्र दिल से आराधना, प्रेमी मन से आराधना, आराधना हो आराधना, खुदावन यीशु की आराधना, आराधना हो आराधना, खुदावन यीशु की आराधना, सी मुक्ति दाता, दाता की आराधना, शांति दाता की आराधना, मुक्ति दाता की आराधना, शांति दाता की आराधना, आराधना हो आराधना, खुदावन यीशु की आराधना, आराधना हो आराधना, खुदावन यीशु की आराधना, मेरे मसीहा की आराधना, जीवन दाता की आराधना, मेरे मसीहा की आराधना, जीवन दाता की आराधना, आराधना हो आराधना, खुदावन यीशु की आराधना, आराधना हो आराधना, खुदावन यीशु की आराधना, रक्तम जयम, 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 यीशु मेरा चरवाहा है, यीशु मेरा चरवाहा है, यीशु मेरा चरवा है, बोलो है ना, तो गाओ, रक्तम जयम, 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 यीशु मेरा मुक्तिदाता है, यीशु मेरा मुक्तिदाता है, यीशु मेरा मुक्तिदाता, बोलो है ना, तो गाओ, रक्तम जयम, रक्तम जयम, ओ रक्तम जयम, रक्तम जयम, रक्तम जयम, रक्तम जयम, रक्तम जयम, यीशु मेरा शांति दाता है, यीशु मेरा शांति दाता है, यीशु मेरा शांति दाता, बोलो है ना, तो गाओ, रक्तम जयम, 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 उसने द्राक्षरस को तेल उंडेला, मेरी आत्मा को चंगा किया, उसने द्राक्षरस को तेल उंडेला, मेरी आत्मा को चंगा किया, यही हो के किनारे आ जरूआ पड़ा, यही हो के किनारे आ जरूआ पड़ा, उसने द्राक्षरस को तेल उंडेला, यीशु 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 मैंने उससे पा लिया,
यीशु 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 मैंने उसे पा लिया, यीशु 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 मैंने उसे पा लिया, मैंने यीशु को पा लिया, यीशु मैंने दूसरे, यीशु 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 मैंने उसे पा लिया, यीशु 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 मैंने उसे पा लिया, यीशु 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 मैंने उसे पा लिया, मैंने यीशु को पा लिया। गाओ रक्तम जयम, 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 रक्तम जयम। Give me oil in my lamp, give me morning. Give me oil in my lamp, I pray. Hallelujah, give me oil in my lamp, give me morning. Give me morning till the break of day. Come on, let's sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Come on, let's sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Amen. Let's sing and let's dance before the King of Kings. Thank you, Lord, for you are good and your mercy endures forever. Amen. Let's stir our heart into worship. Uska pyar जो माँ के समान है, एंड वी ओपन आर सेल्व्स लॉर्ड टू योर लव एंड वी रिफ्लेक्ट दैट लव टू यू। थैंक यू जीसस फॉर यू आर गुड एंड योर मर्सी एंडोर्स फॉरएवर। Let's sing Maa Ke Samaan।
आत्मा के समान तू है, माँ से भी ज्यादा प्यार करता है, माँ के समान तू है, माँ से भी ज्यादा ख्याल रखता है। सिंह माँ के समान, माँ के समान तू है, माँ की तरह तू ख्याल रखता है, माँ के समान तू है, माँ से भी ज्यादा प्यार करता है। ज्यादा प्यार करता है परमेश्वर तो हमसे, तूने प्यार किया है मुझसे, जान से भी ज्यादा, जान से भी परवाह की है छोटी से छोटी बातों की। तूने प्यार किया है मुझसे, जान से भी ज्यादा, जान से भी परवाह की है मेरी for the love, Lord. This amazing love. We want to go deeper in your love, Father. Yeshua Nana Ange Yeah.
सागर दया का
तू प्यार का सागर, तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है, तू प्यार का सागर, तू प्यार का सागर, चाहते हैं तेरे प्यार के सागर में हम तैरना चाहते हैं, तू प्यार का सागर, तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है, गहराई गहराई मिले सागर की, ऊंचाई मिले आसमां की, thank you Lord for this time. धन्यवाद यीशु इस समय के लिए. Thank you for your presence. धन्यवाद आपकी उपस्थिति के लिए. We worship you because you are our God. हम आपकी आराधना करते हैं क्योंकि आप हमारे परमेश्वर हो. We rely on you Jesus. हम आप पे निर्भर हैं. Thank you for this time. धन्यवाद इस समय के लिए. And we give the entire service into your hands. और हम इस पूरे समय को आपके हाथ में देते हैं. That no one would go empty-handed, Lord. कि कोई खाली हाथ न जाए. But they would receive a fresh revelation from your word. लेकिन वो एक नया प्रकटीकरण पाए आपसे. Yes, Lord, and we believe that in Jesus' name. हम इस पे विश्वास करते हैं यीशु मसीह के नाम में. In Jesus' name we pray. यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना करते हैं. Amen. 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 Amen.
प्रेज द लॉर्ड कलिसिया, आइए हम यूहन्ना का पांचवा अध्याय इसका 6-9 तक वचन देखेंगे। यीशु ने उसे पड़ा हुआ देखकर और जानकर कि वो बहुत दिनों से इस देश दशा में पड़ा है, उससे पूछा, क्या तू चंगा होना चाहता है? When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Will thou be made whole? उस बीमार ने उसको उत्तर दिया कि हे प्रभु, मेरे पास कोई मनुष्य नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे कुंड में उतारे, परंतु मेरे पहुँचते पहुँचते दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है। द इम्पोर्टेंट मैन आंसर्ड हिम, सर, आई हैव नो मैन when the water is troubled to put me in the pool, but while I am coming, another step down from me. Yeshu ne usse kaha, ut apni khat utakar chal fir. Jesus said unto him, rise, take up your bed and walk. 8 tak na? Haan. Abad mein, wo isi mein 17, 18, 19. Is par Yeshu ne usse kaha, कि मेरा पिता अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ। बट जीसस आंसर्ड देम, माय फादर वर्क्स हियर टू एंड आई वर्क। इस कारण यहूदी और भी अधिक उसके मार डालने का प्रयत्न करने लगे कि वह न केवल सबात के दिन की विधि को तोड़ता, परंतु परमेश्वर को अपना पिता कहकर अपने आप को परमेश्वर के तुल्य उतारता था, ठहराता था। Therefore the Jews sought the more to kill him, because he not only had broken the Sabbath, but said also that God was his father, making himself equal with God. 19. इस पर यीशु ने उससे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, पुत्र आप से कुछ नहीं कर सकता, केवल वह जो पिता को करते देखता है, क्योंकि जिन कामों को वह करता है उन्हें पुत्र भी उसी रीति से करता है। Then answered Jesus and said unto him, Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he sees, the Father do. For what things soever he does, these also does the Son likewise. यह हम देखते हैं कि यरूशलेम में जो है ये जगह पे बेतसदा एक जगह है, और उस जगह पे बहुत सारे बीमार लोग हैं, और बहुत सारे लोग जो है लंगड़े लुले सूखे अंग वाले, और वो राह देखते हैं कि इस जगह पे जो पानी हिलाएगा, जब परमेश्वर का दूत आएगा, पानी हिलाएगा, तो उसमें जो पहला जाएगा तो वो आदमी चंगा ही पाएगा। और यहाँ पे एक इंसान जो 38 साल से 38 साल से जो है उस जगह पे पड़ा है, और वो राह देख रहा है कि मुझे कोई उठाएगा और उस पानी में डालेगा, तब मैं पूरी रीति से चंगा ही पाऊँगा। और इसलिए वहाँ पर यीशु मसीह आते हैं, और यीशु मसीह आने के बाद हम लोग छठे अध्याय में देखते हैं कि यीशु ने क्या किया। यीशु ने उससे कहा, क्या तू चंगा होना चाहता है क्या? अगर एक प्रश्न अगर पूछा उसको, तू चंगा होना चाहता है क्या, तो उसने उत्तर देना चाहिए कि मैं चंगा होना चाहता हूँ। लेकिन वो ये क्या इंसान जो है कहता है कि वो किसी मनुष्य के भरोसे पर रहा है कि मनुष्य मुझे उठाएगा, उस पानी में डालेगा, जिसमें दूत आता है, परमेश्वर का दूत आता है, वो पानी हिलाता है, उसमें चंगाई मिलती है। आज वो मनुष्य जो है 38 साल से उस जगह पर है, लेकिन वहाँ पर जो स्वर्ग का दूत पानी हिलाता है, तब लोगों को चंगाई मिलती है, तब परमेश्वर को हम लोग अगर आगे हम लोग को जैसा वचन पढ़ा है कि पिता जो है स्वर्ग में है, और पिता जो है कि उसकी इच्छा जो है कि इस धरती पर जिस मनुष्य को उसने बनाया है वो पाप की वजह से, शाप की वजह से बंधन में है, और इस बंधन से उससे छुटकारा चाहिए, और इसके लिए दूत आकर उस पानी हिलाएगा, तब लोग चंगाई पाएंगे, इसके लिए कि वो चंगाई पाए। लेकिन यीशु मसीह जो परमेश्वर का एकलौता पुत्र उस जगह पे आया है, जो परमेश्वर का पुत्र जो है कि वो आने के बाद उसने कहा कि तुझे चंगा होना है, तो ये इंसान जो है कहता है कि हाँ, कोई तो आके मुझे उस पानी में डालेगा, तब मैं चंगाई पाऊंगा। वो मनुष्य के भरोसे के ऊपर रखा था, लेकिन यीशु मसीह ने उसके अंदरूनी बात को देखकर, उसको इतने सालों से ये जगह पे पड़ा है, ये देखा है कि ये बंधन में है, ये उसको छुटकारा चाहिए, तभी यीशु ने क्या कहा,
उठ अपनी खाट उचल, उठा और चल। आदमी को चंगा होना था, जो उसको ताकत नहीं था, 38 साल से वो बंधन में है, वो एक ही जगह पे पड़ा है, लेकिन वो शरीर में ताकत नहीं, लेकिन प्रभु यीशु के शब्द में इतना सामर्थ्य था, जो परमेश्वर का पुत्र के शब्द में इतना सामर्थ्य था कि उसने कहा कि उठ अपनी खाट उठा और चल। तो वो उठ कर चल दिया। अगर हम उसमें आगे देखते हैं हम लोग कि जब वो चलने लगा, उसकी चंगाई देखकर यहूदियों, जो परमेश्वर के विरुद्ध है, यीशु मसीह के विरुद्ध यहूदी लोग जो है कि उन लोग जो है शब्बत का जो मानते थे कि जो मोशे ने नियम दिया था कि शब्बत के दिन कोई भी काम नहीं कर सकता, लेकिन ये इंसान ने खाट उठाई, इसका मतलब इसने काम किया, तो उसके विरुद्ध आया और इसने पाप की क्षमा, उसको चंगा किया यीशु मसीह ने, तो यीशु मसीह के ये यहूदी लोग विरोधी आए। यहूदी का जो तीन जो स्तंभ है मोशे ने दिया था, वो स्तंभ यहूदियों का यहूदियों के लिए है कि एक तो एक ये लोग प्रार्थना करना चाहिए, दूसरी बात जो है पश्चाताप करना चाहिए, तीसरी बात जो है कि जो गौर गरीब जो बीमार जो गरीब लोग हैं उन लोगों के लिए मध्यस्थी बनना है। और आज विश्वासी लोगों के लिए भी ये बहुत बहुत जरूरी बात है कि वो प्रार्थना करना है, वो पश्चाताप करना है, उनको गौर गरीब जो है जो बीमार जो लोग गरीब है उनको हेल्प करना है, क्योंकि उनके पास है वो देना है। क्योंकि जब हम 20% अगर किसी को देते हैं, जिसके पास धन है 20% देते हैं, तो परमेश्वर की ओर से 100% आशीष मिलती है उसे। आज उसी बात को वो छोड़ते हुए ये लोग यीशु के इसमें लगे हैं कि यीशु को क्या गलती करेगा यीशु, और उस गलतियों को ढूंढते हुए अगर हम 18-19 में देखेंगे तो इस कारण यहूदी और भी अधिक उसके मार डालने का प्रयत्न करने लगे, क्योंकि वह न केवल सब्त के दिन विधि को तोड़ना चाहते थे, परंतु परमेश्वर को अपना पिता कहकर अपने आप को परमेश्वर के तुल्य ठहराता था। वो ये लोग देखते थे कि यीशु मसीह आया, वो सिर्फ वो मोशे का नियम नहीं तोड़ने रहे, उस नियम को विधि को तोड़ नहीं रहा, लेकिन वो परमेश्वर का पुत्र कहलाता है और वो उसके तुल्य ऐसे कहता है। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर 19 में लिखा है यीशु ने उनसे कहा कि तुम में से सच सच कहता हूँ, पुत्र आपसे कुछ नहीं कर सकता, केवल वह जो पिता की करता देखता है। यीशु मसीह जब देखता अपने पिता को, पिता काम करता है, पिता हर दिन काम करता है, अब तक वो पिता काम करता है, तो उस पिता ने इस धरती पर लोग उससे दूर हुए थे, इसके लिए उसने पुत्र यीशु मसीह को भेजा ताकि इस काम को पूरी करने के लिए, उसको इस जो नियम थे उस नियम को तोड़ने नहीं, लेकिन उस नियम को पूरी करने के लिए यीशु मसीह इस धरती पर आया। और इसलिए यीशु मसीह क्या कहता है कि जो पिता जो कहता है उस पिता की बात मानकर वो कहता है कि मैं पिता की बात पूरी करने के लिए, पिता की इच्छा जो है पूरी करना यही मेरा खाना है, यही मेरा जीवन है। और वो जीवन जो पिता ने उसको दिया था, उस जीवन को वो मनुष्य को देना चाहता था। और वो जीवन जो है वो अगर हम 5:24 वचन पढ़ेंगे, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, जो मेरा वचन सुनकर मेरे भेजने वाले की प्रतीति करता है अनंत जीवन उसका है, और उस पर दंड की आज्ञा नहीं होती, परंतु वह मृत्यु के पार होकर जीवन में प्रवेश कर चुका है। क्या कहता है? बस मैं इंग्लिश I say unto you, he that hears my voice and believes on him that sent me has everlasting life and shall not come into condemnation, but it's passed from death unto life. ये धरती का जीवन जो है मनुष्य का, भजन संहिता में कहा 70 साल या तो 80 साल, लेकिन अनंत जीवन का जो योजना है मनुष्य के लिए परमेश्वर का, वो कहता है कि मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो मेरा वचन सुनकर मेरे भेजने वाले की पर विश्वास करता है, प्रभु यीशु क्या कहता है कि जो मेरा वचन सुनकर भेजने वाले पर विश्वास करता है उनके लिए अनंत जीवन है।
हमने जब यीशु मसीह पर विश्वास किया है तो यीशु मसीह ने अपने पिता की इच्छा इस धरती पर मनुष्य बनकर पूरी की है, और इसलिए हमें इस धरती पर है हम लोग, तो हमें उस पिता की ओर हमें देखना है जो पिता स्वर्ग में है। जो मनुष्य बनकर यीशु मसीह इस धरती पर आया और मनुष्य बनकर उसने हमारी सजा को, हमारे पाप को, हमारे गुनाह को, हमारे शाप को उसने ले लिया, और सूली पर जाने के बाद उसने हमारे लिए अनंतकालिक जीवन दे दिया है, कि जो अनंतकालिक जीवन देने के लिए विश्वास हमारा जिस पिता ने यीशु मसीह को भेजा है, जो मनुष्य बनकर, वो पिता ये चाहता है कि हर एक इस धरती के हर एक मनुष्य जो है, जो उसके स्वरूप में बनाया, वो उसके पास आए। और लास्ट में वचन कहते हैं 35 उसी में, वो तो जलता और चमकता हुआ दीपक है, और तुम्हें कुछ देर तक उसकी ज्योति में मग्न होना अच्छा लगा। He was a burning and a shining light, and you are willing for a season to rejoice in his light. वो जलता हुआ हुआ दीपक है, जब जलता हुआ और चमकता हुआ दीपक है, यीशु मसीह वो दीपक है जो अंधेरे को उजाले में लाता है। आज मनुष्य के जीवन में अंधेरा है, उसके मन में अंधेरा है, और उस अंधेरे को उजाला लाना चाहता है कि वो चमकता हुए, तो वो खुद यीशु मसीह हमारे लिए जो जलता हुआ और चमकता हुआ दीपक है, जो उसके ऊपर भरोसा करता है, जो उसके ऊपर विश्वास करता है, उसके लिए ये ज्योति में वो मगन रहना है। हमें उस ज्योति में मगन रहना है, कि इसलिए यीशु मसीह के उस मेज के पास आते वक्त हमें ये सोचना है कि वो यीशु मसीह जो सूली हमारे लिए थी, उस सूली यीशु मसीह ने हमारे लिए ली, और उस सूली पर वो पिता की इच्छा पूरी करने के लिए इस धरती पर आया। आज हमारा जीवन, अगर हम आज जीवित है, तो उसका अनुग्रह हमारे ऊपर है कि हमें अनंतकालिक जीवन देने के लिए उसने अपने शरीर को तोड़ा है, अपना लहू बहा है, और जिस तरह इस मेज से हम लेते हैं, उसके रोटी को खाते हैं, और उसके प्याले जो उसका पवित्र लहू है उसको हम पीते हैं, तो हमें ये याद रखना है कि वो दोबारा आने वाला है। पहली बार आया वो हमारे पाप के लिए, हमें पाप से मुक्ति देने के लिए, हमें शाप से मुक्ति देने के लिए, लेकिन आगे आने वाला है वो तो हमें न्याय के लिए आने वाला है, और वो न्याय उन लोगों का है जो उसके ऊपर भरोसा नहीं करते हैं। जो भरोसा करते हैं उनका भी न्याय है, तो वो लोग जो है कि इस वक्त जब तक जीवित है तब तक यीशु मसीह को अपने जीवन में हमें लेना है, और उसके स्वभाव में हमें चलना है, क्योंकि वो मनुष्य बनकर इस धरती पर आया, तो हम मनुष्य हैं, हमें अपनी उन बातों को याद करना नहीं कि हम पापी हैं, लेकिन प्रभु का वचन कहता है कि मैं तुम्हारे पाप को याद नहीं करता हूँ, मैं तुम्हारे लिए नई अनंतकालिक जीवन देने का वादा किया है, तो हमें उसकी ओर, उसके वचन की ओर देखकर हमें चलना है। और जब हम इस मेज की तरफ बढ़ते हैं, उस प्याले में और उस रोटी से खाते हैं, तो हमें अपने आप को परखना है, क्योंकि पिता की इच्छा यीशु मसीह ने पूरी की है, और आज हमें उस परमेश्वर की इच्छा हमें पूरी करना है, कि आज जो अंधेरे में है, जो लोग उससे दूर है, इस संसार के कई सारे लोग जो है जो यीशु मसीह को जानते नहीं, वो जीवित परमेश्वर है, उन तक हमें पहुंचना है। तब ये रोटी से हमें, जब हम इस रोटी से खाते हैं, इस प्याले से पीते हैं, तो हमें याद करना है कि यीशु मसीह दोबारा आने वाला है, और जब ये रोटी तोड़ते हैं तो हमें याद करना है कि प्रभु तेरी इच्छा मेरे जीवन में पूरी हो जाए, और तेरी इच्छा जब ये हम रोटी लेते हैं तो ये प्रभु यीशु मसीह का शरीर है, और जब हम ये प्याला लेते हैं तो यीशु मसीह का ये पवित्र लहू है जो हमारे पापों के लिए बहाया है। आज अगर हम इस प्याले से लेते हैं तो हमें अपने आप को परखना है। आओ हम अपने आप के हृदय को खोलकर उस परमेश्वर के सामने हम आशीष मांगेंगे। परमेश्वर पिता, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु जी, जो शरीर तूने हमारे लिए तोड़ा, हम पापी थे, लेकिन हमारे लिए तूने अपना लहू बहाया। ये जो प्याला प्रभु तेरे पवित्र लहू का प्याला है, ये लेने से पहले प्रभु
हम इंसान हैं प्रभु, मिट्टी के बने, हमने कुछ गलती की हो उसके लिए हम क्षमा मांगते हैं। और इस प्याले में और इस रोटी में जो आशीष है, वो आशीष प्रभु तूने हमारे लिए रखी है, वो आशीष से हम परमेश्वर प्रभु आशीषित औरों के लिए हम आशीष का कारण बने। सुन दे, धन्यवाद देते हैं, ये प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से मांगते, सुन और कबूल कर ले, आमीन। Praise the Lord, Church. प्रभु की स्तुति हो कलीसिया। Let us look at the announcements for this week. आइए हफ्ते भर की सूचनाओं की ओर ध्यान दें। So as you all know, our church continues to go online live on Facebook. आप सब जानते ही हैं कि हमारी कलीसिया Facebook पर लाइव जाती है हर इतवार। So you all can join us 10:30 AM every Sunday for our live service. तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हर इतवार सुबह 10:30 बजे। If you're here for the first time, अगर आप हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं, it's not by chance but God's plan. आप ऐसे ही नहीं जुड़े, लेकिन ये परमेश्वर का हाथ था. And we want to welcome you. और हम आपका स्वागत करना चाहते हैं. So what you can do is you can follow our page. आप क्या कर सकते हैं? आप हमारे Facebook पेज को फॉलो कर सकते हैं. On the search option, you can just type New Life Fellowship Chamber and follow our page. और सर्च की जो ऑप्शन में आप ऑनलाइन न्यू लाइफ फेलोशिप चेंबर सर्च कर सकते हैं, तो आप हमारी पेज पर आ जाएंगे और कृपया करके फॉलो का बटन दबा दीजिए. सो दैट यू आर अपडेटेड विद ऑल आवर मीटिंग्स. तो आपको हफ्ते भर की सूचनाएं मिलती रहेंगी उसके द्वारा. यस, ऑन आवर फेसबुक पेज वी आल्सो हैव आवर व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर अवेलेबल. और फेसबुक पेज पर व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है. सो इफ यू क्लिक ऑन दैट ब्लू व्हाट्सएप आइकन, जब आप उस नीले बटन को दबाएंगे, यू विल डायरेक्टली गेट इन टच विद अस ऑन व्हाट्सएप. तो आप हमारे साथ जुड़ जाएंगे. यस, सो इफ यू हैव एनी क्वेरीज रिगार्डिंग द मीटिंग टाइमिंग्स, प्रेयर रिक्वेस्ट, यू कैन सेंड इट टू अस एंड वी आर हैप्पी टू हेल्प एंड प्रे फॉर यू. अगर आपके पास कोई भी प्रश्न है कि हफ्ते भर की सभा कब होती है, कौन सी सभा, क्या सभा? You all can just put it in the comment section right now. तो कृपया करके comment section पर डाल दीजिए. We will make a note of it. तो हम इसका ध्यान करेंगे. And we will pray for you during the intercession prayer meet. और मध्यस्थी की प्रार्थना के दौरान आपकी प्रार्थनाओं को हम याद करेंगे और प्रार्थना करेंगे. We also go live on YouTube. हम YouTube पर भी live जाते हैं. So you can watch us live from there. तो आप YouTube से भी आप हमें देख सकते हैं. And you can subscribe our channel, New Life Fellowship Chamber. और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, New Life Fellowship Chamber. Yes, so that you can watch us live in all our meetings. तो आप हमारी सभा को YouTube पर भी देख सकते हैं. Yes. Let us look at the weekly meetings. आइए हफ्ते भर की सभाओं को देखें. Every Monday we have the intercession prayer meet. हर सोमवार मध्यस्थी की प्रार्थना होती है. 8 p.m. in the evening. शाम 8 बजे. Pastor John Fernandez leads us in the time of prayer. Pastor John Fernandez अगुवाई करते हैं इस सभा में. Every Tuesdays we have the Marathi House Group. हर मंगलवार मराठी हाउस ग्रुप होती है. At 8 p.m. in the evening. शाम 8 बजे. Pastor Praveen and Sister Mary Arav lead this house group. Pastor Praveen और Sister Mary Arav इसमें अगुवाई करते हैं. So you can join there. तो आप जुड़ सकते हैं इस सभा में भी. Youth nights happens every Wednesday 7:30 in the evening. और youth nights जवानों की सभा हर बुधवार शाम 7:30 बजे शुरू होती है. So if you're from the age group of 13 to 25, अगर आपकी उम्र 13 वर्ष से 25 वर्ष के बीच में है, you can join us. तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, इस सभा में जुड़ सकते हैं. Yes. We have the Thursday house group in English and Hindi. और गुरुवार की सभा होती है house group की, अंग्रेजी और हिंदी में दोनों में होती है. It starts at 9 p.m. और यह शाम 9 बजे शुरू होती है. So you can join us. तो आप इसमें भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं. Pastor John Fernandez and Sister Maria Fernandez lead this house group. Pastor John Fernandez और Sister Maria Fernandez इस house group में अगुवाई करते हैं.
दिस हाउस ग्रुप ऑल्सो गोज लाइव ऑन फेसबुक और ये हाउस ग्रुप फेसबुक पर भी लाइव होती है. So if for any reasons you can't join us on Zoom, you can definitely join us on the Facebook Live and be blessed. अगर कुछ कारणों के वजह से आप हमारे साथ Zoom पर नहीं जुड़ पाए इस सभा में, तो आप Facebook से भी जुड़ सकते हैं. Every Fridays we again have the Marathi House Group. हर शुक्रवार मराठी हाउस ग्रुप होती है. 8:30 in the evening. शाम 8:30 बजे. Pastor Raju Gade and Sister Seema Gade lead this house group. Pastor Raju Gade और Sister Seema Gade हमारी अगुवाई करते हैं सभा में. Every Saturdays we have the junior church. हर शनिवार जूनियर चर्च की सभा होती है. The kids are divided in two groups. और बच्चों को दो भाग में किया गया है, दो समूह में किया गया है. 5 to 8 years. जो बच्चे 5 से 8 साल के बीच में हैं. Join in the morning 9:30 to 11. वह सुबह 9:30 से 11 बजे जुड़ते हैं. And from 9 to 13 years. और जो बच्चे जिनकी उम्र 9 से 13 वर्ष के बीच में है, they join in the evening 5 to 6:30. वो शाम 5 से 6:30 बजे के बीच में जुड़ते हैं. So you can send your kids here on Zoom and they can be blessed. तो कृपया करके आप अपने बच्चों को इस सभा में भेजिए और वे आशीष पाएंगे. If you haven't taken your vaccine yet, अगर आपका टीका अभी तक नहीं हुआ है कोरोना का, कोरोना वैक्सीन, yes, then we are here to help you. तो हम हैं आपकी सहायता करने के लिए. You can get in touch with us. तो कृपया करके हमारे साथ जुड़े. From making your appointment to taking you to the hospital and bringing you back, we will help you out. आपका टीका बुक करने से लेके आपको हॉस्पिटल लेके जाने तक और फिर घर पर लेके आने तक सब आपकी मदद करेंगे हम. So don't miss this chance. You know, utilize this and take your vaccine. कृपया करके अवसर को मत गवाएं और आप टीका जरूर करवा लें. Many of our church people have already approached us and have taken their vaccine successfully. हमारे कलीसिया के सदस्य हमारे पास आए थे और उनका टीका अच्छे से हो गया और कृपया करके आप भी इसका लाभ उठाएं. Yes. So if you haven't got vaccinated yet, अगर अभी तक आपका टीकाकरण अभी तक नहीं हुआ है, get in touch with us through our WhatsApp helpline number as soon as possible. तो कृपया करके हमारे WhatsApp हेल्पलाइन नंबर से जुड़े हमारे साथ and get vaccinated as soon as possible. और आपका टीका जल्दी ही लग जाएगा. If you have any testimony, अगर आपके पास कोई भी गवाही है and you wish to share it with the church, और अगर आप चाहते हैं कि हमारे साथ बांटें to glorify God's name, परमेश्वर की स्तुति के लिए, then what you can do is make a video. तो आप क्या कर सकते हैं, एक वीडियो बनाएं and send it to us on our WhatsApp number. और WhatsApp नंबर पर उस वीडियो को भेज दें. If you want any details regarding this, you can contact us on the WhatsApp helpline number. अगर आपको किसी भी विवरण की जरूरत पड़े, अगर आपका कोई भी प्रश्न है, तो कृपया करके हमारे साथ जुड़े उस WhatsApp helpline number में. Now there's an interesting announcement for all the teens and youth. और एक दिलचस्प सूचना है हमारे बीच में और ये केवल जवान और किशोर लोगों के लिए है. So this Wednesday, यह बुधवार, we have a games night. गेम्स होने वाले हैं. Yes, where we're going to have fun and play games. और हम सब मजा करेंगे आज और आनंद मनाएंगे. Yes, शाम को. So we would like to invite you all to join us at 7:30. और हम आपको निमंत्रण देते हैं, कृपया करके हमारे साथ बुधवार की सभा में 7:30 बजे जुड़ें. You'll definitely have a great time, so don't miss it. और बहुत अच्छा समय जाएगा आपका, तो कृपया करके इस मौके को गवाएं ना. Yes, so mark the date, it's 25th August. और कृपया करके ये तारीख को ध्यान में रख लें, 25 अगस्त 2021, that is this Wednesday, 7:30 PM. या आने वाला बुधवार शाम 7:30 बजे. We'll be waiting. और हम आपका इंतजार करेंगे. Yeah. Let us celebrate with the ones celebrating their birthday and anniversary this week. So if you're celebrating your birthday and anniversary, you can put it in the comment section. आइए खुशियां मनाते हैं जिनका जन्मदिन और जिनका शादी का सालगिरह है इस हफ्ते. कृपया करके आप अपने जन्मदिन या शादी के सालगिरह की तारीख डाल दें कॉमेंट सेक्शन पर. ज़ीफ़न इबू सन सेलिब्रेट्स हिज बर्थडे ऑन 23rd. ज़ीफ़न इबू का बेटा 23 अगस्त को अपना जन्मदिन मना रहा है. राकेश सेलिब्रेट्स हिज बर्थडे ऑन 27th. ब्रदर राकेश 27 अगस्त को अपना जन्मदिन मना रहे हैं. राज पास्टर राजू सेलिब्रेट्स ऑन 25th. पास्टर राजू का जन्मदिन 25 अगस्त को है. निलंजना सेलिब्रेट्स हर बर्थडे ऑन 31st. निलंजना का जन्मदिन 25 अगस्त को है. 31st को है. माय आंट रीटा सेलिब्रेट्स हर बर्थडे टुमारो
23rd रीटा उनका भी जन्मदिन है 23 तारीख को यस सो वी वुड लाइक टू ब्लेस यू ऑल विद अ वर्स हम आपको आशीष करना है ओके ट्राइफिना सेलिब्रेट से बढ़िया 22nd ट्राइफिना का जन्मदिन 23 कल है 22 तारीख को है यस सो वी वुड लाइक टू ब्लेस यू ऑल विद अ वर्स और हम आपको वचन से आशीष करना चाहते हैं From Lamentations chapter 3 verse 22 and 23. Vilap Geet 3 uska 22 se 23. It says, Because of the Lord's great love, we are not consumed. For His compassion never fails. They are new every morning. Great is His faithfulness. Hum mit nahi gaye. Yeh Yehova ki maha karuna ka phal hai. Kyunki uski daya amar hai. प्रतिभोर व नई होती रहती है तेरी सच्चाई महान है Amen. आमीन So God bless you and the year ahead. परमेश्वर आपको आशीष करे और आने वाले साल For the offering और दान और दशमांश के लिए We have two procedures that we follow. दो प्रक्रियाएं हैं If you use the online mode to sow your tithe and offering, अगर आप अपना दान और दशमांश ऑनलाइन तरीके से बोते हैं, then right now the bank details of our church is on your screen. बैंक के विवरण स्क्रीन पर दिख रहे होंगे आपको. So you can use that to sow your tithe and your offering. कृपया करके इसका इस्तेमाल करें और दान और दशमांश बोएं. Yes. And if you don't use the online method. और अगर आप ऑनलाइन माध्यम का इस्तेमाल नहीं करते हैं We have one more way for you to sow your tithe and offering. तो एक और तरीका है जिससे आप दान और दशमांश दे सकते हैं What you can do is take an envelope at your home, write offering on it. आप क्या करें एक लिफाफा लें और उस लिफाफे पर लिख दें दान और दशमांश And then when we have the time for the tithe and offering, you can sow your tithe and offering along with your family. और जब दान और दशमांश उठाए जाएंगे तब आप उस लिफाफा में दान और दशमांश डाल दिया करें अपना परिवार सहित एंड देन यू कैन गेट इन टच विद द लीडर्स हाउस ग्रुप लीडर्स फिर आप अपने हाउस ग्रुप के अगवे से जुड़ सकते हैं एंड दे विल हेल्प यू आउट हाउ यू कैन गिव योर टाइथ एंड ऑफरिंग टू द चर्च और वे आपकी सहायता करेंगे दान और दशमांश बोने में So these were the announcements for the week. और ये हफ्ते भर की सूचनाएं थी. God bless you. परमेश्वर आशीष करे आपको. Let us now welcome Sister Ansi Shetty. आइए स्वागत करते हैं Sister Ansi Shetty का. Who is going to share the word with us? जो हमारे बीच में वचन बांटेंगे. And Sister Maria Fernandez, who is going to translate. और Sister Maria Fernandez, जो उनका अनुवाद करेंगे. Thank you. धन्यवाद.
हालेलुया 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 वी प्रेज यू गॉड प्रभु आपकी स्तुति करते हैं अ वेरी वेरी गुड मॉर्निंग ऑलमोस्ट आफ्टरनून टू यू गाइस और सबको दोपहर की शुभेच्छा हम देते हैं एंड होप दैट यू हैव बीन ट्यूनिंग इन टू द सर्विसेज इवन इफ इट मींस दैट यू आर एट योर होम्स और मैं ये मानती हूँ कि अगर आप घर पे भी हो गए तो भी ये सब आप यूट्यूब के द्वारा देखते रहेंगे आई वुड लाइक टू थैंक पास्टर साइमन फॉर गिविंग मी एन अपॉर्चुनिटी कैरल आंटी फॉर गिविंग मी एन अपॉर्चुनिटी टू ब्रिंग द वर्ड टू यू टुडे दिस मॉर्निंग और आज की सुबह में ये वचन आपके पास ले आ सकी इसके लिए मैं पासवान साइमन और उनकी पत्नी पासवान कैरल का धन्यवाद करना चाहती हूँ पास्टर साइमन इज मिनिस्ट्रिंग एट द शोलापुर चर्च टुडे सो काइंडली कवर हिम इन प्रेयर्स एज वेल और आज पासवान साइमन है वो शोलापुर चर्च की सेवकाई कर रहे हैं तो कृपा करके उसको आपकी प्रार्थना में याद रखें व्हेन आई वाज आस्क्ड इफ आई कुड share the word and I began preparing aur jab unse kaha gaya ki is ravivar ko aap vachan batao tabhi main taiyari karne lagi I was drawing a blank you know even during Wednesday when we pray with our prayer partner I told my prayer partner listen I have nothing I don't know what I'm going to speak aur jab main budhwar ko bhi apne prayer partner ke sath prarthana kar rahi thi tabhi bhi mere dhyan mein kuch vachan aise aa hi nahi raha tha And then you know she prayed with me and soon after I saw like a visual I am a very visual person and tactical person I like seeing I like to understand things by touching और मैं ऐसी व्यक्ति हूँ जो कुछ दर्शन देखना चाहती हूँ और चीज़ों को हाथ स्पर्श करके जानना चाहती हूँ और मैंने ऐसे एक दर्शन देखा एंड आई सॉ यू नो फीट बाय द शोर्स ऑफ द बीच और मैंने कुछ चरण देखे समुद्र के किनारे पे एंड देन आई सॉ द डीप एंड ऑफ द ओशन और फिर जो समुद्र की गहराई है वो मैंने देखा एंड सून आफ्टर आई बिलीव द लॉर्ड deposited this in me and this is how I'm going to say it verbatim I'm going to say it exactly like I heard it aur mujhe malum ho gaya main jaan gayi ki parmeshwar mujhe ye vachan dena chahte hai aur jaise parmeshwar ne mujhe bataya wahi vachan main aapko se baantne wali hu yes so what I'm going to share today about is from the shores to the deep places aur aaj main jo aapko batane wali hu wo hai kinare se wo gehrai tak I'm going to say that again From the shores to the deep places. मैं फिर से दोहराना चाहती हूँ किनारे से वो गहराई तक. So we're just gonna pray together. तो आओ हम साथ में मिलकर प्रार्थना करें. Now I understand that you might be watching it on your phone, your laptop, sometimes projected on your TV. I get it. मैं मानती हूँ कि आप अपने मोबाइल के द्वारा देखते होंगे या लैपटॉप के द्वारा या उसका प्रोजेक्शन आपके टीवी पे करते होंगे I am no one to tell you how you should be hearing the word. मैं कोई भी नहीं हूँ आपको बताने के लिए कि कैसे आपको प्रभु का वचन सुनना है. But I can encourage you to just open up your hearts to receive what God has for you today. लेकिन मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि आप अपना हृदय खोल दीजिए और वो वचन जो प्रभु आपसे बात करना चाहते हैं उसको स्वीकार कीजिए. Irrespective of if it connects with you or you like it to be interesting or not, doesn't matter. It's the word of God. It'll do its work. उसमें इस वचन में आपको दिलचस्पी हो आपको अच्छा लगता हो या बुरा लगता हो ये कोई मान्य नहीं रखता लेकिन दिल खोल के क्योंकि प्रभु का वचन है उसको स्वीकार कीजिए सो लेट्स प्रे तो आए हम प्रार्थना करें सो इफ यू आर सिटिंग विद योर फैमिली और यू बाय योरसेल्फ अगर आप अकेले बैठे हो या परिवार के साथ बैठे हो और यू आर हियर इन दिस प्लेस और या तो आप यहाँ इस जगह पर हो वांट यू टू टेक अ फ्यू मिनट्स मैं चाहती हूँ कुछ क्षण आप निकाल कर आई वांट यू टू Just settle down in your heart and your mind. और मैं चाहती हूँ कि आपके मन में आपके हृदय में आप स्थिर हो जाओ Yes. Let thoughts settle. आपके विचार स्थिर हो जाए Tell God. परमेश्वर से कहो I'm here to hear you. मैं यहाँ हूँ आपके वचन सुनने के लिए I'm here to hear you. मैं यहाँ हूँ आपका वचन सुनने के लिए I'm not going to take this time lightly. मैं इस समय ऐसे व्यर्थ नहीं लूंगी आई एम नॉट गोइंग टू टेक दिस टाइम लाइटली मैं इस समय व्यर्थ नहीं लूंगी यस लॉर्ड
तू बदल दे मेरे मन को, दे आशीष इस जीवन को, तेरा दर्शन हमें मिले, करते हैं प्रार्थना तुझसे, तू बदल दे मेरे मन को, दे आशीष इस जीवन को, तेरा दर्शन हमें मिले, करते हैं प्रार्थना तुझसे, तेरी महिमा से, तेरे सामर्थ से, फिर से तू अभिषेक कर दे, तेरी महिमा से, तेरे सामर्थ से, फिर से तू अभिषेक कर, मिलकर गाए, पवित्र आत्मा मिलके गाए, पवित्र आत्मा हो, पवित्र आत्मा हो, पवित्र आत्मा. Father, we believe right now in the name of Jesus. विश्वास करते हैं प्रभु यीशु के नाम से. Those who have readied their heart to hear from you, जिसने अपने हृदय की तैयारी कही है आपके वचन सुनने के लिए, Father, they will find you. पिता वो आपको ढूंढेंगे. Lord, I pray. प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ. Honest seekers of your face, जो सच्चाई से आपके चेहरे को ताकते हैं, they will never be disappointed, God. वो कभी भी निराश ना होंगे. You know the needs of their heart, God. आप उनकी दिल की जरूरत जानते हैं. You know the rhema word that needs to be for them. आप वो रेमा शब्द जानते हैं जो उनके लिए ही है. Lord, I pray, Lord. प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ. Let not the enemy take away the seed of your word or snatch it away, Lord. दुश्मन जो बीच है आपके वचन के उनसे छीन ना पाए. Let it not fall among thorny places where it doesn't produce fruit. और ऐसे कांटेली जगह पर ना गिरे जहाँ पर वो फल ना दे. Let it not fall on the wayside where it's trampled by people or disappointments. और रास्ते पे ना गिरे जहाँ पर वो कुचले जाए और लोगों को निराश करे. Let it fall on fruitful ground, Master. प्रभु ऐसे जो जमीन पे वे बीच गिरे प्रभु. Father, I cancel every distraction right now in the name of Jesus. प्रभु हर एक बात जो प्रभु जो distraction लेते उसको हम यीशु के नाम से निकाल देते प्रभु. Lord, I don't know what they might be thinking. Where are my bills gonna be paid from? Where is the money gonna come from? How am I supposed to handle my family? What is going to happen tomorrow? But I pray, Lord Father, they will place their trust in you today at this moment, God. प्रभु वो सोचते रहेंगे प्रभु बिल कैसे भरेंगे, कल कैसे होगा, वो क्या करने वाले हैं, जो कल की चिंता है वो करते रहेंगे. प्रभु मैं जो नहीं जानती, लेकिन प्रभु ये जानती हूँ कि वो आप पर विश्वास करें, आपके वचन पे विश्वास करें. Father, prepare them to go into the deep places with you, God. प्रभु तैयारी करता कि वो गहराई में प्रभु आपके साथ चले. Not by the shores, into the deep places with you. प्रभु किनारे में नहीं, प्रभु वो आपके साथ वो गहराई में चले जाए प्रभु. Meet them there in the deep places, God. प्रभु और उनकी जो गहराई की बातें वहाँ पर आप उनसे मिलने वाले हो प्रभु. I see the Holy Spirit coming into the rooms of people who are listening right now. मैं देख रही हूँ कि प्रभु
आपका पवित्र आत्मा उनके प्रभु कमरे में आ रहा है प्रभु जहां पर आपके वचन वो सुन रहे हैं and I pray in the mighty name of Jesus you would not ignore the call of God in your lives और मैं प्रभु के नाम से प्रार्थना करती हूं कि प्रभु का बुलावा आपके जीवन में आ रहा है उसको आप नकारेंगे नहीं I see children I especially see young men getting touched by the power of the Holy Spirit देख रही हूं बच्चे और खास करके जवान जो प्रभु की स्पर्श से छू रहे हैं Especially young men, because I see that, you know, because people have rejected you, calling you not masculine enough. I see you being covered with the power of the Holy Spirit. और जो जवान युवा है, उनके लिए मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप निराश हैं क्योंकि लोगों ने आपके मर्दांगी पर प्रश्न उठा रहा है. प्रभु आपको स्पर्श कर रहा है. Yes, hurtful words have been spoken against you about your life, about your future. और आपके जीवन के बारे में आपके भविष्य के बारे में कठिन शब्द और व्यर्थ शब्द आपके लिए कहा गया है। But I believe in the name of Jesus, if you trust in the Lord your God, और मैं विश्वास करती हूँ प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से करती हूँ कि अगर आप प्रभु यीशु पे विश्वास करते हैं ट्रस्ट इन द लॉर्ड योर गॉड आपके विश्वास आपके प्रभु पे डालिए He is not a God who disappoints you. वो ऐसा परमेश्वर नहीं है जो आपको निराश करेगा He is a God who lifts you up. वो ऐसा परमेश्वर है जो आपको ऊंचा उठाएगा He uses the fool to confound the wise. वो मूर्ख को उठाता है ताकि वो जो बुद्धिमान है उनको He लज्जा uses में डाले the weak to lead the strong. और जो कमजोर है उनको उठाता है ताकि जो बलवान है उनको अगुवाई करे Time for you to rise up in the identity God has called you to young men. और आपको उठना है और जो प्रभु ने आपको बुलावा दिया है उसमें आपको जो युवा जवान है उनके लिए कहती हूँ Because you've been rejected by the world. क्योंकि संसार ने आपको ठुकराया है Do not go knocking on doors for approval from people. और दरवाजे पे खटखटाते हुए ना फिरो कि लोगों no. की आपको इजाजत मिले Don't go knocking on doors for people to accept you. और दरवाजे पे खटखटाते हुए ना जाइए कि लोग आपको स्वीकार करें दिस इज अ टाइम फॉर यू टू स्पेंड टाइम इन हिज प्रेजेंस और ये समय है कि आपके प्रभु की उपस्थिति में समय बिताएं एंड रिसीव और पाइए रिसीव फ्रॉम हिम अलोन और उससे ही आप स्वीकार कीजिए आई सी गॉडली मैरिजेस बीइंग एस्टैब्लिश्ड मैं देख रही हूँ कि परमेश्वर की ओर से शादियां रचाई गई दिस इज अ वेरी क्रिटिकल मोमेंट I know it is the Holy Spirit. और ये बहुत महत्वपूर्ण क्षण है और मैं जानती हूँ पवित्र आत्मा कार्य कर रहा है. Some of the young men here are deciding on marriage. और कोई युवा जो पुरुष है वो निर्णय ले रहे हैं शादी के लिए. Yes, you are deciding on marriage. और आप शादी के लिए निर्णय ले रहे हैं. And some of you are almost close to devoting your life to a person you know is not from the Lord. और कोई यहाँ पर है जो अपना जीवन ऐसे साथीदार के साथ बिताना चाहता है जो परमेश्वर की ओर से नहीं है यू नो इट इज अ कॉम्प्रोमाइज और आप जानते हैं एक समझौता है यू नो इट आप जानते हो इट्स नॉट लाइक पीपल हैव टोल्ड यू यू नो इट इन योर हार्ट ये नहीं आप कहते कि लोगों ने कहा है लेकिन आपके हृदय में आप जानते हो कि आप समझौता कर रहे हैं द लॉर्ड सेज टू यू आई एम योर फादर परमेश्वर कह रहा है कि मैं आपका पिता हूँ व्हेन यू डिडंट हैव एनी सब्सटेंस आई न्यू यू और जब आपका कुछ भी क्षण मात्र नहीं था तभी मैं आपको जानता था When you didn't have a future, you thought I had made your future already. और जब आपको लगा आपका कुछ भविष्य नहीं है मैंने आपके लिए आपका भविष्य तैयार किया था You think you're not worthy enough? आपको लगता है आप योग्य नहीं हो Wait on me, says the Lord. आप मेरे पे स्थिर रहो ऐसे परमेश्वर कह रहा है And the world will see what God purposes for those who trust in Him. और संसार देखेगा कि जो परमेश्वर पे विश्वास रखता है उसके परमेश्वर क्या कर सकता है I plead you, my young brother. Whoever you are, और मेरे जवान भाई, मैं आपसे विनती करती हूँ, जो भी आप हैं. I don't know. In my vision, I see like a very light blue shirt. You are sitting mandi dalke and you are listening in front of the screen. और मैं देख रही हूँ कि आप जवान युवा हैं और जो light आसमानी रंग की शर्ट पहने हैं और जो अपने पैर को मोड़ के बैठे हुए हैं Yes, and the Lord is visiting you right now. और परमेश्वर आपको अभी आपके पास आ रहा है I didn't plan this. I see it right now, even as I started praying. और मैंने ये योजना नहीं बनाई जैसे मैं प्रार्थना किया मैंने ये अपने दर्शन में देखा है The Lord has a future full of hope and purpose for you. परमेश्वर के आपके लिए एक अच्छा भविष्य है जो पूरे आशाएं और जो महत्वपूर्ण है So trust him. तो उस पे विश्वास करो And if this word was for you you can reach out to us anytime agar ye vachan aapke liye tha to aap kabhi bhi humse sampark kar sakte hain so father we give you this time lord
तो परमेश्वर पिता ये समय मैं आपके हाथ में देती हूँ. And Lord, let your word और आपके शब्द do its work. वो अपना कार्य करे. Not mine because it's worthless. मेरे शब्द नहीं क्योंकि वो मूल्यवान नहीं है. Your word when it is backed by the Holy Spirit that comes out from my mouth, Lord can turn things. और प्रभु आपका वचन जो मेरे मुख से आएगा और पवित्र आत्मा के द्वारा वो चीजें बदल सकता है. So I give you my life. तो मैं मेरा जीवन. I give you Maria auntie right now. और जो सब अनुवाद करें उनके भी जीवन. Cover us, Lord. और हमको ढक ले प्रभु. So that we speak your word with boldness, Master. ताकि आपके वचन हम सामर्थ से कहें. Cover Jitu as well, Lord Father, as he ministers through music. और जीतू को भी आप स्पर्श कीजिए क्योंकि जैसे वो गीत से हमें धुन से हमें अगुवाई करने cover वाला है. Cover Adriel, Lord Father, she reads out the word, Lord. और एड्रियल को भी कवर करो जैसे वचन पढ़ने वाली है. Everyone who is here behind the scenes, I cover them, Lord Father, with your precious blood. और जो भी है जो इसके मंच के भाग में है Father, they are seen by you. और प्रभु मैं उनको आपके लहू से ढक लेती हूँ. Your eye is on them. आपके आंख उन पे है. In Jesus name. यीशु मसीह के नाम से. Amen. Amen. One of the biggest prayer needs that I have heard amongst young people when I ask them, do you need prayer for anything? और सबसे बड़ी जरूरत जब मैं युवाओं से पूछती हूँ क्या जरूरत है प्रार्थना की. Most of the times I've heard them say, I want to grow in the Lord. और बहुत बार वो कहते हैं कि मुझे वचन में बढ़ना है. I want to grow deeper. और मुझे बहुत गहराई में वचन में बढ़ना है. I never understood the fullness of that statement. और उस वाक्य का पूर्णता मैंने नहीं समझा. But I do know this. लेकिन मैं ये जानती हूँ. There is a calling and there is a drawing of the Lord in each one of our lives. और परमेश्वर का बुलावा और उसे प्राप्त करना हर एक के जीवन में है. Yes, there is a calling which auntie said is bulahat and there is a drawing वो खींचना. There is both from the Lord. और एक बुलावा है परमेश्वर की ओर से और उसकी तरफ खींचना ये हमारी ओर से है. When you respond to the drawing, you understand the calling. जब ये जो खींचना है उसको आप उत्तर प्रतिसाद देते हैं तभी आपको प्रभु का बुलावा समझ में आता है. But if you reject that drawing, लेकिन आप जो करीबी खींचना उसको अगर आप ठुकराते हो, your heart gets hard. आपका हृदय कठोर हो जाता है. And then it doesn't tug anymore. और फिर वो कभी धड़कता नहीं है. And even if it tugs you, और अगर भी वो खींचा जाता है, it doesn't bother you anymore. वो आपको कुछ परेशान नहीं करता. But I'm today standing here to speak to those. लेकिन आज मैं यहाँ पर खड़ी हूँ उनको बताने के लिए. Irrespective of where, how long you have walked with the Lord, it may be 1 month or a decade. कितने साल आप प्रभु में चले हो, एक महीना या 10 साल तक. I'm specifically bringing to this word to those people who've been feeling that tug from the Lord. और मैं उन लोगों से बात करना चाहती हूँ जिनको परमेश्वर से खिंचाव स्पर्श हो रहा है. You know how those people who they're sitting in a crowd of people or in a party or in a gathering. और ऐसा है कि ये लोग जो बहुत से भीड़ में बैठे हैं या एक पार्टी में बैठे हैं. They are there. They are talking to everybody. They're looking at everybody, smiling when needed to. वो वहाँ पर है, वो मुस्कुरा रहे हैं, बातें कर रहे हैं सबसे. But after a while they zone out. लेकिन कुछ समय के बाद वो अकेले महसूस करते हैं. They start looking somewhere. और फिर वो कहीं और खो जाते हैं. And then they ask questions about themselves. और फिर वो खुद के बारे में प्रश्न पूछते हैं. They start thinking about who they are. और वो सोचते हैं कि वो कौन है. I'm bringing this word to you, my brothers and sisters. और मैं उनके लिए ये वचन लेके आ रही हूँ मेरे भाई और बहनों. There is a drawing of the Lord in your life. और प्रभु आप अपने आपके जीवन में कुछ खींच रहा है. Psalm 42 verse 7 says this. और भजन संहिता 42 उसका सातवां अध्याय ये कहता है. Deep calls unto deep. तेरी जल धाराओं से शब्द सुनकर जल को पुकारता है. Deep calls unto deep. जो गहराई है वो गहराई को पुकारता है. Deep calls unto deep. गहराई गहराई को पुकारता है. Remember that this is a psalm written by David, who was in exile, pushed out by his own son out of the kingdom. और ये वचन
दाऊद ने लिखा है भजन संहिता जिसके बेटे ने खुद उसको वनवास के लिए भेजा था. There's nothing going right for him. उसके लिए कुछ भी सही नहीं जा रहा था. There's nothing going right for him. उसके लिए कुछ भी सही नहीं जा रहा था. And he writes this. It's a lamenting psalm. If you see, he's just weeping in front of the Lord. और ये एक रोना, एक दुख भरा ऐसे भजन संहिता है. But he is yearning to walk in the richness of his master. लेकिन उसकी ऐसी इच्छा है कि प्रभु की जो अमीरता है उसमें वो बढ़ना चाहता है. A deep need in your life calls for a deep remedy. और जो जरूरत आपकी गहराई की जरूरत है उसको गहराई का इलाज चाहिए. Yes, a deep need in your life calls for a deep remedy. और एक गहराई की जरूरत को गहराई का इलाज चाहिए. You know what happens most of the times? We have a deep need. बहुत बार क्या होता है जब हमारी गहराई जरूरत होती है. And we try to fill it up with a superficial sellotape. और जब हम उसको एक नकली ऐसे सेलोटेप से भरना चाहते हैं. या देयर इज अ डीप नीड, द काम नीड्स टू हैपन अंदर बट वी ट्राइंग टू पेस्ट समथिंग आउटसाइड. जो गहराई जरूरत है, जिसको गहराई तक जाना है, हम ऊपर से उसको ढक लेते हैं. बट द लॉर्ड इज कॉलिंग इनटू डीप प्लेसेस ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. लेकिन परमेश्वर आज आपको गहराई ऐसे स्थान पे बुला रहा है. As deep as your need is. और जितनी गहराई आपकी जरूरत है. That much deeper you will understand God's fullness in your life. और उतनी गहराई प्रभु की जो पूर्णता है वो आपको महसूस होगी. Between when you empty yourself in His presence. जब उसकी उपस्थिति में आपको खुद को आप जब खाली कर दोगे. That's when He will fill you with His fullness. उसी समय वो अपनी पूर्णता से आपको भर देगा. Hallelujah. Hallelujah. Who has known the Lord and how mighty are His works? किसने प्रभु को जाना है और कितने महान उसके शब्द हैं? Our buddhi may be come. And the wisdom also is very less. But the knowledge of the Lord is unsearchable. It's endless. लेकिन परमेश्वर की जो ज्ञान है वो असीमित है और उसको खोजना भी बहुत कठिन है. I want you to say this right now, wherever you are. और मैं ये आप से विनती करती हूँ कि आप कहे जहाँ पर भी आप हो. If you have a partner or anybody sitting next to you in your house, you're sitting anywhere else, doesn't matter. Say it out loud from your mouth. अगर आप अकेले हैं या किसी के साथ बैठे हैं, आप फिक्र ना करें, जोर से अपने जुबा से ये घोषणा कीजिए. I am going into deeper places with God. मैं गहराई स्थान में प्रभु के साथ जा रही हूँ. Okay, I'm going to say it again because I want you to say it from your mouth. It doesn't matter if you're just hearing me. You have to say it. मैं फिर से दोहराऊंगी क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप अपने मुंह से इसके घोषणा करें, सिर्फ सुने नहीं. I am going into deeper places with God. मैं वो गहराई स्थान पे प्रभु के साथ जा रही हूँ. Hallelujah. Hallelujah. Yes, God. हाँ प्रभु. Deeper places with you, God. वो गहराई के स्थान में प्रभु आपके साथ. I want to speak to those people who've been walking in faith for a long time. By that I mean you've known the Lord for a long time. मैं उन लोगों से बात करना चाहती हूँ जो बहुत सालों से परमेश्वर को जानते हैं और विश्वास से चल रहे हैं. And I feel that you were looking back at that time and saying, "Wow, that time was so." Precious, you know, I was on fire for the Lord and everything seemed so good. And then, of course, I grew up and now I'm settling. I know how the Lord works. You know, you're at that place. आप उस समय उस पार्श्वभूमि में जा रहे हो जब कहते हो जो पहली बार आया था, जो प्रभु का प्यार आपने महसूस किया था और जो प्रभु के लिए आपके दिल में जो प्यास थी, जो भूख थी, वो तभी थी. अब जीवन में आप इतने व्यस्त हो गए हो कि वो प्यास, वो भूख अब कम हो गई है. I'm not saying that you don't love the Lord or anything. I know you do, and so do I. मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप अभी प्रभु से प्रेम नहीं करते. मैं जानती हूँ आप करते हो और वैसे मैं भी करती हूँ. You know what I'm talking about? That is that drawing. जानते हो आप मैं क्या कह रही हूँ? वो खिंचाव परमेश्वर की ओर. You know what that drawing is? और वो जो खिंचाव क्या है आप जानते हो? God telling us. परमेश्वर हमसे कह रहा है. I'm not done with you. मैंने आपसे आपके साथ खत्म नहीं हुआ. Do you think I had a manual made for you? क्या आप समझते हो कि मैंने एक कोई ऐसे नियम बनाए थे आपके लिए? Yeah, that you would get done with it and I'll be over with you. कि आप जो बातें करोगे और आपके साथ खत्म हो गए. Oh my God's faithfulness is new every morning.
लेकिन परमेश्वर की विश्वस्तता हर सबेरे नए होती है. He is not done surprising you. उस आपके साथ उसके जो विचार है वो खत्म नहीं हुए हैं. Yes, he is not done his work in me. He is still doing it and he does it in a newer way every single day. और उसका जो कार्य मेरे जीवन में अब तक खत्म नहीं हुआ वो हर सवेरे नया कार्य करता है. Intimacy with God only comes when we step into deeper places with him. और जो रिश्ता जो अटूट रिश्ता जो उसके साथ होता है वो तब होता है जब हम गहराई में प्रभु के साथ मिलते हैं. When you come into deeper places with him. जब वो गहराई स्थान पे आप प्रभु के साथ आते हो. You are standing at the shore of the beach. आप वो समुद्र के किनारे पे खड़े हो. The water is comfortable, it's tickling your feet. और जो पानी जो लहरें आ रही है वो आपके पैरों को स्पर्श करके गुनगुनी कर रहे हैं. You can see the vastness of the ocean. और सामने आप वो जो समुद्र है वो देख रह सकते हैं. The wind is blowing just right, you're feeling good. Everything is okay, your clothes are not getting dirty, your feet can be washed later, you have so much control over everything that's happening with you. और बहुत अच्छी हवाई बह रही है, आपको बहुत अच्छा महसूस हो रहा है और आपके कपड़े भी गंदे नहीं हो रहे रेत से. आप एकदम सुरक्षित स्थान पे खड़े उस किनारे पे. That person can be me also, and it is me. और वो व्यक्ति मैं भी हो सकती हूँ. हाँ, मैं ही हूँ. Yes. हाँ, प्रभु. There was a time, God. Now it's been a while. और ऐसा समय हो गया. अभी कुछ समय हो गया है. But I stand here. जब मैं यहाँ पर खड़ी हूँ. And I tell God. जब मैं प्रभु से कहती हूँ. I want to go into deeper places with you, God. मैं उस गहराई स्थान में जाना चाहती हूँ आपके साथ. Matter how many young people I talk to or I pray for. न जाने कितने युवाओं के साथ मैं बात करती हूँ या प्रार्थना करती हूँ. No matter how much you have worked in me and through me. और न जाने कितने आपने मेरे द्वारा और मुझ में कार्य किया है. I will not be satisfied, God. मैं संतुष्ट नहीं होंगी परमेश्वर. Till I hear you say. जब तक आप मुझसे यह न कहे. Well done, good and faithful servant. बहुत अच्छा मेरे विश्वसनीय. Till then I'm going to seek you, God. तब तक मैं आपको खोजती रहूंगी परमेश्वर. I am very comfortable, God, in the shore right now. किनारे पे मैं बहुत आराम से हूँ परमेश्वर. I don't like the sand, God. I don't want to step in. मैं वो रेत को पसंद नहीं करती हूँ. मैं पानी में और गहराई में नहीं जाना चाहती हूँ. It's good. I can see you there, God. See that vastness of the ocean. I can see you there. और जो विशालता है उस समुद्र का मैं देख सकती हूँ और मैं आपको महसूस कर सकती हूँ. But I wanna be like that deer that pants for water. लेकिन मैं उस हिरन के समान होना चाहती हूँ जो पानी के लिए प्यासी है. I will not stop till I find that water, God. और मैं रुकूंगी नहीं जब तक मुझे वो जल नहीं प्राप्त होता. Because if I don't find the water, I'm gonna die. अगर मुझे वो पानी जल नहीं मिला तो मैं मर जाऊंगी. So as the deer pants for the water, और जैसे हिरन उस पानी के लिए प्यासी है. My soul longeth after thee, God. मेरी आत्मा प्रभु आपके लिए तरस रही है. Imagine. कल्पना कीजिए. You are that deer. आप वो हरण हैं. You are thirsty. आप प्यासे हो. Your mouth is drying. आपका मुंह सूख रहा है. And you are in the jungle, in the wilderness. और आप वो जंगल में वो झाड़ियों में हैं. You are just waiting to see where the water is going to be. और आप देख रहे हो कहाँ वो पानी होगा. And I'm asking you, when did you lose that thirst for God? और मैं पूछना चाहती हूँ कब आपने प्रभु के लिए वो प्यास भूल गए. When did it become easy for us to function without him? और कब ये आसान होगा कि परमेश्वर के बिना हम कार्य करने हम सहज लेते हैं. When did it become easy to function without him? कब ये आसान होगा कि परमेश्वर के बिना आप कार्य कर सकते हो. Not anymore. नहीं, अब नहीं. You are going into deeper places with God. आप गहराई स्थान में परमेश्वर के साथ जा रहे हो. You know what happens at the shore? आप जानते हो किनारे पे क्या होता है? There's a lot of noise if you know. वहाँ पर बहुत सारा आवाज होता है अगर आप जानते हो. You know the waves crashing against the rocks. वो लहरें जो पत्थर से टकराते हैं.
And I heard someone say to me this last week. और किसी ने मुझे गए हफ्ते में ये कहा. When we are in the shores, जब हम किनारे पे होते हैं, we get comfortable splashing water on each other. तभी हम एकदम आनंद मनाते हैं एक दूसरे पे पानी छिड़कने में. That's not the place that you are supposed to be permanently in. वो जगह नहीं है जहाँ पर आपको हमेशा रहना है. Of course, you were called. हाँ, आपको बुलाया गया है. There was a time where you had to enjoy the shore. एक समय ऐसा था कि आपको किनारे पे रह के आनंद लेना था. Now is the time to launch into the deep. लेकिन अभी समय है आपको गहराई में जाना है. There's a lot of noise at the shore. That's why you can't hear him. किनारे पे बहुत सारे आवाज है इसलिए आप वो आवाज नहीं सुन सकते. Your doubts are screaming. आपके जो संदेह है वो चिल्ला रहे हैं. Your fears are loud. आपका भय वो बहुत जोरों से चिल्ला रहा है. Your shame points at you and screams. आपका जो लज्जा है वो आपके और दिखा के उंगली दिखा के चिल्ला रहा है. Your past failures say. और आपके भूतकाल में जो आपने निराशा पाई कि ये ही है. You are not made to take risks. आपको नहीं बनाया गया है कि आप जोखिम उठाए. But I want to tell you, brothers and sisters, the Lord says, go in deeper places with me. लेकिन भाई बहनों मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि परमेश्वर आपसे कह रहा है गहराई में आप जाओ. Launch into the deep with me. I am there. परमेश्वर कह रहा है मेरे साथ चलो उस गहराई में मैं आपके साथ हूँ. God is calling you into deeper places. Will you answer His call? प्रभु आपको गहराई में बुला रहा है क्या आपकी बुलावट के लिए आप उत्तर देंगे? As the deer panted for the waters, oh my soul longeth after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Sing it with me together. And as the deer panted for the waters, oh my soul longeth after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. Lord Jesus. धन्यवाद प्रभु यीशु. Singing is also verse only, no? So I can do that, right? गीत गाना प्रभु का वचन ही है तो मैं वो कर सकती हूँ. No, I just slip into a song here and there. और यहाँ वहाँ वो गीतों में बदल जाता है. But that's the word of God. लेकिन वो परमेश्वर का ही वचन है. Moving out of the shores is going to shake your life. और किनारे से हटना आपके जीवन को हिलाएगा. It's not gonna be easy. ये आसान नहीं होगा. But is it gonna be worth it? लेकिन क्या ये उसके काबिल है? Yes. क्या ये worth it क्या बोलेंगे? क्या योग्य होने वाला है? योग्य हाँ. क्या योग्य होने वाला है? Yes, it will be. हाँ, ये होगा. When you are at the shores, it's easier to look back and say, I have my car parked there. I can go back home. और जब आप किनारे पे होते हो आप मुड़कर कह सकते हो कि मेरी गाड़ी वहां पर है मैं घर जा सकती हूँ. But what happens when you launch deeper? लेकिन क्या होता है जब आप गहराई में जाते हो? Do you look back? क्या आप पीछे मुड़ के देखते हो? करो या मरो. It is do or die. Matthew 10:39 says. और मत्तै इसका 10वां अध्याय और 39 वचन कहता है. I'm going to read it in the New Living Translation. मैं जो नया जीवित ट्रांसलेशन उसे पढ़ना चाहती हूँ. Of course, in Hindi there's just one translation, but I'll read it in English and then Auntie will read it in Hindi. If you cling to your life, you will lose it. But if you give up your life, you will find it. जो अपने प्राण बचाता है, वो उसे खोएगा, और जो मेरे कारण अपना प्राण खोता है, वो उसे पाएगा. If you're gonna cling to what you have, जो आपके पास है, उसके अगर पकड़ के रखोगे, you're gonna lose it today or eventually. और आप उसको आसानी से खो देंगे. But if you're gonna give up your life, लेकिन आप आपका जीवन दे देंगे to him, परमेश्वर को, you will find it. उसको आप पाओगे. Paradox they say. इसको विपरीत कहते हैं. Yes.
God asks us to deny ourselves. परमेश्वर कहता है कि खुद को नाकारो. You know best. आप सबसे उत्तम जानते हो. What you have given the place of God in your life. कि परमेश्वर को आपने कौन सा स्थान दिया है. If you're clinging on to something that's not Him. अगर आप ऐसे बातों से जुड़े हो, पकड़े हुए हो जो परमेश्वर नहीं है. His word says you're gonna lose it. उसका वचन कहता है आप उसको खो देंगे. Are you willing to give Him? क्या आप तैयार हो उसको देने के लिए? What you have. जो आपके पास है. You will find life. आपको जीवन मिलेगा. It looks like a pretty good deal to me. ये बहुत अच्छा व्यवहार दिख रहा है. As easy it is to say it. और कहना बहुत आसान है. Those who choose to walk in it are the ones who walk in deeper places with God. जो उसके साथ चलने को पसंद करते हैं, चुनते हैं, वो गहराई में चलते हैं परमेश्वर के साथ. Many of us cling to what seems safe. बहुत सारे उस चीजों को पकड़े हुए हैं जो हमको लगता है सुरक्षित है. But that's not where He is. But वो वहाँ पर नहीं है. I want to be where He is. मैं वहाँ पर होना चाहती हूँ जहाँ पर वो है. I want to be where He is. No questions asked. I just want to be where He is. मैं वहाँ पर होना चाहती हूँ जहाँ पर वो है और कोई प्रश्न नहीं. वहीं पे होना चाहती हूँ. Because I'll die if I'm not with Him. अगर मैं उसके साथ नहीं हूँ तो मैं मर जाऊँगी. This is a word that I spoke to a youth group. Two weeks back. और कुछ सप्ताह पहले मैंने ये वचन युवाओं से बांटा था. The Lord spoke to me and He challenged us to move from being visitors to being dwellers. और परमेश्वर ने मुझसे चुनौती की कि ये जो मेहमान है उससे जो निवासी है वो बनो. Many of us visit Him. बहुत सारे लोग उसको सिर्फ एक भेंट देते हैं. लॉर्ड माय चाइल्ड्स हेल्थ इज नॉट ओके. प्रभु मेरे बच्चे के स्वास्थ्य अच्छा नहीं है. लॉर्ड अप्रेजल इज अराउंड द कॉर्नर. प्रभु अभी जो अप्रेजल है जॉब के लिए वो अभी आने वाला है. लॉर्ड आई नीड मनी. प्रभु मुझे पैसे की जरूरत है. लॉर्ड आई नीड एडमिशन इन दैट कॉलेज दैट आई बीन वांटिंग टू गो. परमेश्वर उस कॉलेज में मुझे एडमिशन चाहिए जहां मैं जाना चाहता हूं. एंड वंस दैट नीड इज मेट. और एक बार वो जरूरत पूरी होती है वी आर ऑफ. हम चले जाते. एंड देन वी विजिट अगेन व्हेन अ न्यू नीड कम्स. और जब वापस से एक जरूरत आती है फिर से हम परमेश्वर की ओर जाते हैं. बट गॉड डजंट वांट यू टू बी अ विजिटर. परमेश्वर नहीं चाहता है कि आप ऐसे उसको भेंट दें बीच बीच में आके मिल के निकल जाए. ही वॉन्ट्स यू टू ड्वेल विथ हिम. वो चाहता है कि आप उसके साथ निवास करें. एक्सोडस 19 वर्स 4 एंड ऑन टू टिल 20. और निर्गमन इसका चौथा अध्याय 20 तक हम पढ़ेंगे. 19 वर्स 4 और 19 और चौथा वचन. यस इट इफ यू हैव इट यू कैन रीड इट. एक्सोडस 19 वर्स 4. यू नो आई विल गिव अ बैकग्राउंड एज शी फाइंड्स इट. व्हाट हैपेंस इज दैट द पीपल ऑफ इज़राइल राइट दे आर वांटिंग टू गो ऑन टू द लैंड दैट गॉड हैज प्रॉमिस्ड देम. और लोग वहां पर जाना चाहते हैं जहां पर परमेश्वर ने उसको अभिवचन दिया था उस जमीन का. सो दे थिंक द गोल इज इफ वी रीच द प्रॉमिस्ड लैंड वी विल बी गुड. दैट्स द गोल ऑफ व्हाट गॉड हैज सेट फॉर अस. और परमेश्वर ने ये हम लोग मकसद रखा है कि जहां पर वो हमें लेके जाना चाहते हैं वहां में जाना चाहिए. बट लेट्स रीड दिस वर्स एंड सी व्हाट इट सेज. लेकिन ये वचन पढ़ के हम देखेंगे परमेश्वर हमसे क्या कहना चाहते हैं. कि तुमने देखा है कि मैंने मिस्रियों से क्या क्या किया. तुमको मानो उकाब पक्षी के पंखों पर चढ़ाकर अपने पास ले आया हूँ. राइट इट सेज यू सी व्हाट आई डिड टू द इजिप्शियंस राइट दैट यू आर रनिंग फ्रॉम. आई पुट यू अप ऑन ईगल्स विंग. आई हेल्ड यू अप. क्या तुमने कि तुमने न देखा कि मैंने इन मिस्रियों से क्या किया. तुमको मानो उका पक्षी के पंखों पर चढ़ाकर अपने पास ले आया हूँ. They thought the goal was to go to the promised land. उनको लगा कि उनका मकसद है उस शपथ भूमि में जाना. But the goal was never that.
लेकिन ये जो मकसद वो नहीं था परमेश्वर का। The goal is the part B of that verse. और जो मकसद है, जो दूसरा भाग इस वचन का है, वो है। That is. वो है। And brought you unto myself. और मैंने आपको मेरे और लेके आया हूँ। The goal was not to reach a particular place. और मकसद ये नहीं था कि एक कोई स्थान पे जाके पहुंचना है। The goal was to draw unto him. और मकसद यही था कि वो उसके और खींचा जाए। To be drawn unto himself. कि उसके और खींचा जाए। Do you wanna live like that? क्या आप वैसे जीना चाहते हो? Or do you wanna be a visitor? या आप सिर्फ एक ऐसे हो जो आया और गया, ऐसे जाना चाहते हो? God doesn't outsource his relationship to anybody. That hey angels go take care of my relationship with this person. परमेश्वर अपनी जिम्मेदारी किसी और को नहीं देता है कि जाओ मेरे स्वर्गदूत आप उसको भेंट देके आओ। He is looking for a relationship with you. वो अपना संबंध आपके साथ जोड़ना चाहता है। That deep place of God is just you and him. वो जो गहराई जगह स्थान है वो परमेश्वर और आप, सिर्फ आप दोनों ही होंगे। If you're listening to me right now, when you've never given your life to Jesus, अगर आप सुन रहे हो, अगर आपने परमेश्वर को अपना जीवन नहीं दिया है, you know that there is a tug in your life, something is pulling you, तो आप जान जाओगे कि आपके जीवन में कुछ आपको खींच रहा है। Right? You've been experiencing that, or it could be that you've known the Lord and you have not been walking with him. और ऐसे हो सकता है कि आप परमेश्वर को जानते हो लेकिन काफी समय से उसके साथ नहीं चल रहे हो। I want to pray this prayer with you. मैं ये प्रार्थना आपके साथ करना चाहती हूँ। This is for those who want to give their lives to Jesus. ये उनके लिए है जो अपना जीवन परमेश्वर को देना चाहते हैं। You know what? We're not good enough on ourselves. हम खुद में काफी नहीं है। Him in us, वो और हम, is what makes us. वो हमें बनाता है। Yes. हाँ. So, if you want to give your life to Jesus right now, अगर आप अपना जीवन परमेश्वर को इस समय देना चाहते हो, pray with me. तो मेरे साथ प्रार्थना करो. Jesus, यीशु मसीह, I have lived. मैंने जीवन जिया है। A sinful life. एक पापी जीवन जिया है। A life where I've been away from you. एक ऐसा जीवन जो आपसे बहुत दूर है। But I want to return to you. लेकिन मैं आपके पास फिर लौटना चाहती हूँ यीशु मसीह। I accept, Lord. मैं स्वीकारती हूँ प्रभु। You sent your son Jesus to die for me. आपने आपके इकलौते पुत्र को भेजा मेरे लिए मरने के लिए। So that I can have eternal life through his resurrection. ताकि मुझे अनंत काल का जीवन मिले उसके पुनरुत्थान से। I give my life today to you. मैं आज मेरा जीवन आपको देती हूँ। Completely. पूर्णतः। Fully. Wholly. पूर्णता से पूर्ण जीवन, संपूर्ण जीवन। Resolving that I will walk with you, God, with the help of your Spirit. ये निश्चय करते हुए कि मैं आपके साथ में चलूंगी आपके आत्मा के द्वारा। Change me, God. मुझे बदल दे परमेश्वर। Thank you for your grace and mercy. धन्यवाद प्रभु आपके अनुग्रह और आपके करुणा के लिए। In Jesus' name. यीशु मसीह के नाम में। Amen. And I know usually this prayer is done in the last, but I'm not done yet. ये हमेशा प्रार्थना अंतिम में की जाती है, लेकिन मेरा अब तक खत्म नहीं हुआ। I totally forgot the track of time. Somebody needs to tell me how much time I have, and I absolutely didn't know when I started. So. Whenever you know when I need to stop, you just come and signal to me, okay? All right, thank you. Right. If I talk about deep places and I don't visit this verse, अगर मैं गहराई स्थान के बारे में कहती हूँ और ये वचन अगर मैं नहीं बांटती, it'll never be complete. ये कभी पूर्ण नहीं होगा. You actually heard the choir sing this today. और आज कॉयर ने भी ये गीत गाया. You know, Ezekiel 47:3-5. और एजिकेल इसका 47 वचन और 3 से हम पढ़ेंगे। जब वो पुरुष हाथ में मापने की डोरी लिए हुए पूर्व ओर निकला, तब उसने भवन से लेकर हजार हाथ तक उस सोते को मापा और मुझे जल में से चलाया और जल टखनों तक था। उसने फिर हजार हाथ माप कर मुझे जल में चलाया और जल घुटनों तक था और फिर और हजार हाथ माप कर मुझे जल में से चलाया और जल कमर तक था।
तब फिर उसने 1,000 हाथ मापे और ऐसी नदी हो गई जिसके पार में न जा सका, क्योंकि जल बढ़कर तैरने के योग्य था, अर्थात ऐसी नदी थी जिसके पार कोई न जा सकता था। മുട്ടോളം അല്ലാരിയോളം പോരാ നിന്നിൽ മുങ്ങിടുവാൻ കൊതിയായിടുന്നേ ഘുട്നോ സെ ഊച്ചാ കമർ സെ ബി സാദ തുജ്മേ ഡുബൂ യഹി ഹെ ഖ്വാഹിഷ് മേരി ദാറ്റ്സ് വേർ ദ സോങ് കെയിം ഫ്രം ഓർ ജോ മലയാളം മേ ഗീത് ഉൻ ലോ കോയർ നേ ഗായ യേ ഗീത് യഹാ സേ ഹി ഉസ്കാ ഉഗം ഹുവാ വാട്ട് ഡസ് ദി ആങ്കൽ എക്സ്പീരിയൻസ് മീൻ ലൈക് ഐ ടോൾഡ് യു ദ പേഴ്സൺ ഹൂസ് ഓൺ ദ ഷോർ റൈറ്റ് जो टखनों तक पानी आता है उसका जो अनुभव है वो क्या है जैसे वो किनारे पे खड़ा है इज द न्यू एक्साइटमेंट ऑफ ओह द वाटर इज कमिंग आई एम रनिंग आई एम फीलिंग सो गुड अबाउट इट वो जो नया जो अनुभव होता है पानी आ रहा है मेरे और मुझे स्पर्श हो रहा है पानी का या लाइक फॉर एग्जांपल व्हेन आई टुक माय सन टू द बीच फॉर द फर्स्ट टाइम आई थॉट ही विल बी सो इलेटेड बट ही स्टार्टेड क्राइंग और मैं मेरा अनुभव बताना चाहती हूँ मेरे बेटे को जब मैं किनारे के समुद्र के किनारे लेके गई जब पानी आया वो रोने लगा बट ऑल योर एक्सपीरियंसेस आर वैलिड सो इट माइट बी डिफरेंट फॉर डिफरेंट पीपल और हर एक के जो अनुभव है अलग हो सकते हैं अलग लोगों के अलग अनुभव बाय दैट आई मीन दैट इट्स योर फर्स्ट एक्सपीरियंस विद द लॉर्ड यू गॉट टू नो हिम यू वर एक्साइटेड गॉड टच्ड योर हार्ट एंड यू आर ऑन फायर फॉर हिम और ऐसा है कि जब अपने पहले परमेश्वर को जाना आप बहुत उत्साहित थे आप वो परमेश्वर के अग्नि में थे वो तेज था और आप परमेश्वर के लिए सब कुछ करना चाहते थे एंड देन एजेकियल सेज द वाटर केम अप टू हिज नीज फिर एजेकियल कह रहा है वो पानी उसके घुटनों तक आया हाउ डज दैट ट्रांसलेट इनटू अ स्पिरिचुअल लाइफ और वो आत्मिक जीवन में कैसे अनुवाद करते हैं दैट सेम पीपल हु वर एक्साइटेड दे केप्ट गोइंग यू नो दे सेड आई वांट टू लॉन्च इनटू द डीप आई वांट टू गो इनटू द डीप और वही लोग जो पहले उत्साहित थे वो कहने लगे मैं और गहराई में जाना चाहता हूँ यू नो यू गो आउट फॉर अ पिकनिक विद फ्रेंड्स एंड देयर इज ऑलवेज दैट शाना हु विल कीप गोइंग आगे और जब आप पिकनिक जाते हो या कहीं पे सहल पे जाते हो तो उस आप में से कोई एक अति शाहाना होता है जो कहता है मैं और गहराई में जाऊंगा एंड द पीपल एट द शोर आर सेइंग अरे बहुत ज्यादा हो गया कम बैक और जो किनारे पे लोग हैं बोलते बहुत गहराई में गए अभी वापस आ जा But then, you know, in your spiritual life, how does that turn out to be? लेकिन आपके आत्मिक जीवन में कैसे बदल जाता है? You know, that you're going into deeper experiences of the word, understanding the word, the richness of his word, growing in his word. जब आप परमेश्वर के वचन में बहुत गहराई से जाते हैं, उसके वचन को समझते हैं और गहराई में जाते हैं. And then comes a time where you have the waist experience, the waist, kamar experience. तभी आपको वो अनुभव होता है जब कमर तक का अनुभव है. You launched out into your calling. You did what God called you to do. आपके बुलाव में आप चले और जो परमेश्वर ने आपसे कहा है वो आप कर रहे थे. As I was writing this, I stopped here. और जैसे मैं लिख रही थी यहाँ पर मैं रुक गई. It was metaphorical because I feel a lot of us have stopped here. और ये कुछ ऐसे अनुभव है जो सच्चाई है कि बहुत सारे लोग यही जगह पर रुक चुके हैं. It's comfortable enough and just about enough to live your life. मैं यहाँ पर सुरक्षित हूँ, आराम से हूँ और ये जीवन जीने के लिए काफी है. I have my salary coming in. I have everything going on. Family is doing good. Everything is fine. मेरे पगार आ रही है, परिवार अच्छा कर रहा है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, मैं ठीक हूँ. Yeah. And many of us are stuck in this place. और बहुत से लोग इस जगह पर अटके हुए हैं. But you know, you will not have a full experience if you stop here. लेकिन आपको पूर्ण अनुभव नहीं मिलेगा अगर आप यहाँ पर रुक जाए. What did Ezekiel say happens next? Ezekiel ने क्या कहा? बाद में क्या होता है? What happens next? क्या होता है बाद में? He said, and I love that God confirmed with me. I don't know in which, whatever version it says, but in the version that I read, ESV, it says, then it was too deep. The waters were too deep. और जो बाइबल में पढ़ती हूँ वहाँ पर लिखा कि पानी बहुत गहरा हो गया बहुत गहरा. Now this is a place. अब यहाँ वो जगह है. You don't have any control. अब आपको कोई भी नियंत्रण नहीं है. The river controls you. अभी जो नदी है वो आपको नियंत्रण में रखती है. Have you been in that experience with God? क्या आप वो अनुभव परमेश्वर के साथ कर चुके हैं? Or are you at that waist, knee, ankle place? क्या आप वहाँ जब तकनों तक, घुटनों तक या कमर तक है? Know that when you launch that deep,
अब जान जाओ जब आप वहाँ उस गहराई में जाते हो. You have gone beyond your ability to do anything. तब आप अपने जो क्षमता है उसके परे जा चुके हो. When you are that deep, जब आप उस गहराई में हो, you cannot support yourself. तब आप खुद को संभाल नहीं सकते हो. When you are that deep, जब आप उस गहराई में हो, you have given in to the will of the river. तब आपने उस नदी की जो इच्छा है उसमें आप समर्पित हो गए हो. When you are that deep, जब आप उस गहराई में हो, the will of the river becomes the will of your life. जो नदी की इच्छा है वो आपकी जीवन की इच्छा बन जाती है. Have you gone that deep with the Lord where you know that I can't do anything by my strength if God doesn't hold me? क्या आप उस गहराई में परमेश्वर की इच्छा के साथ गए हो जहां पर मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मुझे सिर्फ परमेश्वर पे निर्भर रहना है? Have you experienced the richness of his intimacy in that way that you know whatever he does, that is the only thing that will happen in my life? क्या आप उस गहरे रिश्ते में जुड़ गए हो परमेश्वर के, जिसमें वो कहता है कि जो उसकी इच्छा है वही मेरे जीवन में सब कुछ है? Have you launched that deep where you know my skill, my money, my talent, my face, nothing will help me, only God can help me? क्या आप उस गहराई में गए हो जहां पर आप पहुंचे हो, आप कहते हो ना मेरी सामर्थ्य ना मेरी क्षमता कुछ भी मुझे मदद नहीं कर सकते, सिर्फ परमेश्वर ही मुझे. The disciples in the boat thought there was a ghost coming at them. जो शिष्य उस नाव में थे उनको लगा कोई भूत सामने से आ रहा है. That there was a ghost coming at them. कि वो कोई भूत उनके सामने से आ रहा है. They were struggling in the sea and then they see somebody walking in the night. उस नदी में समुंदर में वो गोता खा रहे थे और सामने से उन्होंने देखा कोई आ रहा है. And then Jesus identifies himself and says, "It is I. Don't be afraid." Jesus ने यीशु ने अपनी पहचान बताई, कहे डरो मत, मैं हूँ. I would still be freaked out. मैं फिर भी डर जाती. Combination of water, storm, night. I don't know who there is. Not a good combination. जो मिलाप है, समुंदर है, अंधेरा है, तूफान है और कोई आ रहा है. But there was one. लेकिन वहाँ पर एक था. He said. उसने कहा. If that's you. अगर वो आप हो. I want to come to you. मैं आपके पास आना चाहता हूँ. He lost all ability of his thinking. वो जो सोच की क्षमता वो सब वो भूल गया. And all he thought was, I want to be with him. उसने सिर्फ एक सोचा, मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ. I want to be where he is. मैं वहाँ पर होना चाहता हूँ जहाँ पर वो है. I know he wavered. The word says he was like so shaken when he saw the waters. और मैं वचन जानती हूँ कि जब उसे वो पानी की गहराई देखी उसका विश्वास हिल गया. But I want to give some props to Peter. Out of all those in that boat, he decided to launch out. मैं उसको उसका सराहना करना चाहती हूँ कि सब में से उसने वो धीरज बताया कि सामर्थ्य बताया कि वो पानी में उतर के चला. He knew that Jesus was anyways going to come to them. वो जानता था कि यीशु मसीह किसी भी तरह उनके पास आ जाता. But you know what he said? I want to launch into the deeper places with him. लेकिन उसने क्या कहा? मैं उस गहराई में यीशु के साथ जाना चाहता हूँ. Thank you, Lord. धन्यवाद प्रभु. You may waver. आप हिल सकते हो. You may have launched into the deep places and you may feel that you are sinking or you have sunk. आप गहराई में जाते हो लेकिन आपको लगता है कि अब मैं हिल गया हूँ, मैं डूब जाऊंगा. But I want to tell you, the Lord says exactly what he said to Peter, it is I, don't be afraid. लेकिन मैं वही बात आपसे कहना चाहती हूँ जैसे परमेश्वर यीशु ने पतरस से कहा, मैं हूँ, डरो मत. You think he has called you this far to drown you? क्या आप समझते हो कि परमेश्वर ने इतनी गहराई में आपको बुलाया डुबाने के लिए? You think he has called you this far to let you go? क्या उसने आपको इतनी गहराई में बताया आपको ऐसे ही जाने के लिए? No, he has called you. लेकिन उसने आपको बुलाया है. So that you can launch into the deeper places. ताकि आप और गहराई में जा सके. So that you can know him for who he is. ताकि आप जान जाए कि वो कौन है. Amen. Out of the 12, 12 शिष्यों में से, not even most of them saw what he did. और ज्यादा लोगों ने नहीं देखा, 12 लोगों में से जो उसने किया. All the 12 saw what he did, right? Miracle, signs, wonders. जो भी चमत्कार उसने किया 12 शिष्यों ने देखा था. But there were a few who held on to who he is. लेकिन उसमें से चंद थे जो पकड़ के थे वो कौन था ये जानते हुए. When the transfiguration happened on the mount, और जब वो उठाया जाना हो गया पर्वत पर. Yes.
Not all 12 were there. सब 12 शिष्य वहाँ पर नहीं थे. But those who wanted, God knew that these are the people who launch into the deep with me. They were there. लेकिन यीशु जानता था वही लोगों को रखा जो परमेश्वर के साथ उस गहराई में जाने वाले थे. A Peter, Petrus, right? Who is going to form the foundation of the early church? और जो पहले जो कलीसिया है उसका मूलभूत पाया बनने वाला था. A James who became the first martyr for the gospel. और याकूब जो पहला शहीद हो गया वचन के लिए. And then there was a John who walked so closely with Jesus. और योहान है जो परमेश्वर के साथ बहुत करीब से चला. I'm not saying that the others were not capable. I'm in no way to say that, but I'm saying God would have identified the quenched to go into deeper places with these three. मैं नहीं कहती हूँ कि बाकी के शिष्य असमर्थ थे, लेकिन यीशु जानता था कि उसके साथ कौन से शिष्य गहराई में उसके साथ जाने वाले थे. If you launch into the deeper places with Him, you are going to be trusted with the revelation of who He is. अगर आप उसके साथ उस गहराई में जाओगे तो परमेश्वर विश्वसनीय है कि आपको उसके प्रकटीकरण उसके वचनों का वो दे देगा. What did Moses not see? He saw everything a human eye can see. मूसा ने क्या नहीं देखा? वो सब कुछ देख सका जो एक मानवी आंखों से देख सके. Army is going off behind him, you know, see parting in front of him. I don't know what all he saw along with the rest. और सब लोग के साथ उसने क्या नहीं देखा? जो सेना थी वो पीछे रह गई, जो लाल समुद्र था वो दुभागा गया. He was the one who said, "Show me your glory, God. I want to see it." और वो था जिसने कहा, परमेश्वर आपकी महिमा बताओ ताकि मैं वो देख सकूं. He said, "This could not be it. I know there's more, and I want to launch into the deep with you, God." उसने कहा, इतना ही नहीं, लेकिन मैं और जानना चाहता हूँ और मैं गहराई में जाना चाहता हूँ. You know, you read that passage. आप उस वचन को पढ़िए. When that meeting happens, which is so poetic and like so powerful. जब वो सभा होती है जो एक कवित्व का रचनात्मक है. That meeting also brings like a blessing for the generations to come. और वो सभा एक आने वाले पीढ़ी को एक आशीष हो जाएगी. You launching into the deeper places may be something you feel is good enough for you. आप जब गहराई में जाते हो आपको लगता है आपके लिए अच्छा ही बात है. Just for you? सिर्फ आपके लिए? No, but I believe that's not just for you. It's for the generations to come after you. लेकिन मैं विश्वास करती हूँ सिर्फ आपके लिए नहीं, लेकिन आप आने वाली पीढ़ियों के लिए है. If you just stay at the waist experience or the knee experience or the ankle experience, the generation after you is gonna stay there. अगर आप सिर्फ कमर तक, घुटने तक और टखनों तक अगर उस अनुभव में रहेंगे तो आपका आने वाले पीढ़ी भी उसी अनुभव में रहेंगे. But those who come after you will know, my fathers, my ancestors launched into the deep. There is more. I want to go there. अगर आपके आने वाले ये याद करके आपके पूर्वज, उनके पूर्वजों ने बहुत गहराई में गए तो वो भी गहराई में जाएंगे. Genesis 32, I'm not going to read it. 26 to 29, a very familiar verse of what happens with Jacob. और जो उत्पत्ति है इसका 32:26-29 तक बहुत अच्छा वचन है. Jacob started the night thinking he has to save his life from his brother. और याकूब सोच रहा था, उस रात बिता रहा था ये सोच के कि उसको भाई से अपना जीवन बचाना है. He started the night thinking that his greatest need was to escape his brother Esau. और उसने उस रात को सोचा कि उसके सबसे बड़ी जरूरत यही है कि ईसा उसके भाई से उसको भागना है. Oh boy, he didn't even know what was there at the end of the night. लेकिन उसको पता नहीं था कि अगले सवेरे उसके लिए क्या तैयार रखा था. For those who don't know it, you read it. I'll give you the gist. और जो नहीं जानते वो वचन पढ़िए, मैं संक्षेप में बताना चाहती हूँ. Jacob wrestled with God. याकूब ने परमेश्वर के साथ लड़ाई की. Yes, there was somebody who was standing 3 feet away from him. Jacob said, "It cannot be my brother. It seems like somebody else." और उसके 3 फुट उसके अंतर पर कोई तो खड़ा था. वो कहा, ये मेरा भाई ईसाओ नहीं हो सकता, कोई और है. And with the I think with the best martial kick around, there was like a fight that happened. और एक मार्शल जो जूडो कराटे होता है उसके अच्छी जो किक होती है उससे अच्छा ऐसे. And while this wrestling was happened, Jacob said, "This cannot be an enemy. This is familiar." और उसे कहा, जब ये कुश्ती हो रही थी, कि ये मनुष्य नहीं, ये कुछ जाने पहचाने से. I know this experience. I know who he is. मैं ये अनुभव जानता हूँ और मैं जानता हूँ ये कौन है. Jacob saw his opportunity. The daylight was coming. याकूब ने उसके अवसर देखा कि
अभी रोशनी होने वाली है। This is my time. This is my time to launch into the deep. और उसने सोचा कि समझा कि यही समय है कि जब मैं गहराई में जा सकता हूँ। The night is gonna end. वो रात अब खत्म होने वाली है। And he held on to him from behind. और उसने पीछे से उसको पकड़ लिया। And he said, I will not let you go till you bless me. और उसे कहा, जब तक आप मुझे आशीष नहीं करोगे, मैं आपको जाने नहीं दूंगा। I will not let you go till you bless me. जब तक आप मुझे आशीष नहीं देंगे, मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। And I want to challenge you and me. और मैं आप चुनौती देना चाहती हूँ आपको और खुद को। Will you let go of him? क्या आप उसके जाने दोगे? He has come to you to bless you. वो आपके पास आया है आपको आशीष देने के लिए. He is calling you to launch into the deep. वो आपको बुला रहा है उस गहराई में जाने के लिए. Jacob ended that night. और याकूब ने उस रात को खत्म किया. Knowing that his greatest need. ये जानते हो कि उसकी बहुत बड़ी जो जरूरत है. Was to trust in God to bless. His people. परमेश्वर पे विश्वास रखना था कि उसके लोग आशीष हो जाएं. What's the cry of your heart today? आपके दिल की पुकार आज क्या है? Like Moses says, I know this cannot be it. There's more. Show me your glory. और जैसे मूसा ने कहा, ये इतना ही नहीं है. मुझे आपकी महिमा बताओ. Moses stood on the mountain, waiting for you to pass by. You placed your hand over his face, so in your presence he wouldn't die. Now you've called us to boldly seek your face. Show me your face, Lord. Show me. I could just see your face. I could make it to the end if I could just see your face. Moses stood on the mountain, Lord, waiting for you to pass by. You placed your hand over his face, so in your presence he wouldn't die. You call me to boldly seek your face. Now you call me.
to boldly seek your face. Show me your face, God. प्रभु आपका चेहरा मुझे बताओ। I wanna launch into the deep with you। मैं आप वो गहराई में जाना चाहती हूँ आपके साथ। Not by the shores, God। उस किनारे पे नहीं रुकना चाहती। But into the deeper places। लेकिन उस गहराई स्थानों में जाना चाहती हूँ। There was a time। एक समय ऐसा था। When the shores। जब वो किनारे पे। Were something that I needed to be at। मुझे ऐसा लगता था मुझे वहाँ पर रहना है। Now is the time to launch into the deep, God। और अभी समय है मैं वो गहराई में जाना चाहती हूँ। I repent, God। मैं पश्चाताप करती हूँ प्रभु। And we repent, Lord, if we have ever underestimated how great your faithfulness is। और फिर से पश्चाताप करना चाहती हूँ अगर अभी हमने कभी ये कम समझा कि आपकी सामर्थ क्या है। Or we ever tried to put you in a box and said this is all that you've got। या तो आपको एक बक्से में बंद करके कि इतना ही परमेश्वर सीमित है। But today, God। लेकिन आज प्रभु। We place our lives into the God of all possibilities. लेकिन आज आपको ऐसे परमेश्वर जिसको सब कुछ संभव है ऐसे परमेश्वर जताते हैं। A God who says it is I, don't be afraid. ऐसा परमेश्वर जो कहता है मैं हूँ डरो मत। A God who says. एक ऐसा परमेश्वर जो कहता है. Come into the deep waters with me. उस गहराई पानी में आओ मेरे साथ। Yeshua nada angena aradikyunnu stutikyunnu Yeshua nada angena aradikyunnu stutikyunnu ോളമല്ല അരയോളവും പോരാ നിന്നിൽ മുങ്ങിടുവാൻ കൊതിയായിടുന്നേ മുട്ടോളമല്ല അരയോളവും പോരാ നിന്നിൽ മുങ്ങിടുവാൻ കൊതിയായി Father Lord, I give this time. पिता परमेश्वर मैं ये समय आपके हाथ में देती हूँ। For your children, sons and daughters who are right now seeking your face. आपके बच्चे, बेटे, बेटियाँ हैं जो आपका चेहरा देख रहे हैं। Who have resolved to go into deeper places with you. जिसने ये निश्चय किया है कि वो गहरे स्थान में आपके साथ जाने वाले हैं। Father, I pray that they will always know. प्रभु मैं प्रार्थना करती कि ये वो हमेशा जाने। And they will always hear. और वो हमेशा सुनेंगे। It is I, my child. Don't be afraid. ये मैं हूँ मेरे बच्चे। डरो मत। When we have given our lives fully to you. जब हमने पूर्ण जीवन अपना उसे दिया है। When we lose our lives to you. जब हम अपना जीवन खोते हैं आपके लिए। That's when we truly find it. तब वो सचमुच हम हमारा जीवन पाते हैं। Cover them with your grace and mercy, God. आपके अनुग्रह से उनको ढक ले प्रभु। Because I know God. क्योंकि मैं जानती हूँ प्रभु। This nation and this world will turn upside down। ये देश और ये राष्ट्र उल्टा हो जाएगा। By those children who launch into the deep places with you। उन बच्चों के द्वारा जो आपके साथ उस गहरे स्थान में जाएंगे। In Jesus' name। यीशु मसीह के नाम में। Amen। Amen। God bless you। प्रभु आपको आशीषित करे। Always stay tuned to what's happening। और हमेशा हमारे साथ बने रहे ये जानने के लिए कि हम क्या कर रहे हैं। Yes, and join in week after week and join your house groups, join the intercession prayer. और हफ्ते house group में जुड़िए और मध्यस्थ की प्रार्थना में जुड़िए। I want to thank always Auntie Maria for always being here and encouraging me and doing such a fabulous job like always today. धन्यवाद करना चाहती हूँ मरिया सिस्टर की जो हमेशा रहती है और उत्साहित करती है और हमेशा
यहाँ पर रहती है यस एंड क्योंकि अपने बारे में ट्रांसलेट करना मुश्किल होता है क्योंकि आज इन्होंने बेहतरीन काम किया हमेशा की जैसे थैंक यू फॉर दैट आंटी एंड गॉड ब्लेस यू एंड गॉड ब्लेस ईच वन ऑफ यू एंड अंटिल द लॉर्ड कम्स वी बिलीव दैट वी विल स्टे विथ हिम इन स्पिरिट एंड इन ट्रूथ और मैं आपको आशीषित करना चाहती हूँ और प्रभु आने तक हम आत्मा और प्रभु में बने रहे थैंक यू गॉड ब्लेस यू प्रभु आपको आशीषित करें धन्यवाद